بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ رسپیکٹڈ برادرز اینڈ سسٹرز ان اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر فار کمنگ برادرز، مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز۔ ایز یو نو کہ ہم نے ایک کیمپین شروع کی ہے ربیع الاول کے منتھ میں، کیمپین کا نام ہے دا گریٹسٹ ریفارمر، دا گریٹسٹ رول ماڈل، دی الٹیمیٹ رول ماڈل۔ اور یہ کیمپین ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کریکٹر کے حوالے سے، ان کی کوالٹیز کے حوالے سے، ان کے اوصاف کے حوالے سے، اور واٹ از ریئل لو، لوگوں کو یہ بتانے کے حوالے سے۔ اینڈ ہی از دی الٹیمیٹ آئیڈیل اینڈ وی شوڈ آل بی لائک ہم۔ اسپیشلی یوتھ کو ہم نے ایجوکیٹ کرنا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کے حوالے سے۔ تو یہ پورا منتھ کیمپین چلے گی، اور ہر ویکینڈ پہ انشاءاللہ لیکچرز اور ورک شاپس ہوا کریں گے۔ جیسے کل انشاءاللہ میری ورک شاپ کے بعد کل جو ورک شاپ ہے وہ جواد دیں گے، جواد احد، ماشاء اللہ از اے ینگ اسپیکر لائک یو پیپل، اور ان کا ٹاپک ہوگا پروو یور لو فار پروفٹ پیس بی اپون ہم، اور وہ آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بتائیں گے کہ کس طرح سے ان سے محبت کرنی چاہیے اور ریئل لو کیا ہے، اور صحابہ ان سے کس طرح سے محبت کرتے تھے۔ میرا آج کا جو ٹاپک ہے اٹ از دا گریٹسٹ ریفارمر۔ اس کے علاوہ انشاءاللہ جو نیکسٹ ویک ہم کروائیں گے، زکی آئیں گے انشاءاللہ، ٹائم مینجمنٹ اینڈ سننا، یہ ان کا ٹاپک ہوگا کہ ٹائم مینجمنٹ اور سننا کا کیا ریلیشن شپ ہے آپس میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹائم مینجمنٹ کی کیا ٹپس دی ہیں۔ انشاءاللہ ان کے ساتھ حماد لکھوی صاحب آئیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کریکٹر کے اوپر، لیڈرشپ کے اوپر وہ بات کریں گے۔ اور اس سے نیکسٹ ویکینڈ ذیشان خالد آئیں گے، ان کا ٹاپک ہوگا انشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایز دا گریٹسٹ آف آل ٹیچرز۔ چونکہ وہ ٹیچر ہیں ذیشان خالد، تو انہوں نے ٹیچنگ میتھڈالوجیز بہت پڑھی ہوئی ہیں، ایجوکیشن کے بندے ہیں وہ، تو وہ بتائیں گے آپ کو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیچنگ میتھڈالوجیز کیا تھیں۔ اور ان کے بعد انشاءاللہ عبد الوارث گل بھائی آئیں گے، آئی ہوپ کہ آپ سب ان کے بارے میں جانتے ہیں، ہی از اے ریورٹ کرسچن بردر، یوز ٹو بی اے کرسچن، ہی از اے مسلم بردر الحمد للہ۔ وہ اپنی سٹوری بھی سنائیں گے اور کمپیریٹیو انالیسس کریں گے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، کیونکہ ان دنوں میں 24-25 دسمبر آ رہی تھی، تو ہم نے سوچا کہ اس پہ بات کی جائے۔ اس کے علاوہ انشاءاللہ ہمارے ویڈیو ریمائنڈرز چل رہے ہیں، دعویٰ کیمپینز چل رہی ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ، جیسے آج ہم بحریہ ٹاؤن جا رہے ہیں شام کو انشاءاللہ، وہاں پہ ہم جا کے کیا کریں گے، وہاں پہ ہم جا کے یوتھ سے باتیں کریں گے، ویڈیوز بنائیں گے ان کی انشاءاللہ، ان سے سوالات کریں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ محبت کرتے ہیں، اگر کرتے ہیں تو پھر اس کو آپ پروف کیسے کرتے ہیں، وغیرہ وغیرہ، اور ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کے بارے میں بتائیں گے۔ اس طرح ہم انشاءاللہ ڈیفینس بھی جائیں گے، فردوس مارکیٹ، لبرٹی مارکیٹ، ڈفرینٹ ایریاز ہم نے ٹارگیٹ کیے ہوئے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں ہم آپ کے علاقے میں آئیں، آپ کے انسٹیٹیوٹ میں آئیں، آپ کی اسٹریٹ میں، کہیں آپ کے ارد گرد کہیں آپ ہمیں بلانا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ ہماری دعویٰ ٹیم سے رابطہ کریں، ہمارے پاس دائز موجود ہیں جو کہ انشاءاللہ وہاں پہ آئیں گے اور یوتھ سے باتیں کریں گے، یوتھ کو انوالو کریں گے اور اچھا میسج دیں گے انشاءاللہ۔ اس سے یہ کہ ایک ایجوکیشنل کیمپین ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم نے بتانا ہے، اللہ ہم سے خوش ہوں گے انشاءاللہ کہ ہم ان کے محبوب کے بارے میں نوجوانوں کو بتا رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں، تو ایک بہت ہی صدقہ جاریہ انشاءاللہ آپ کے لیے بنے گا۔ اس کے علاوہ یونیورسٹیز اور انسٹیٹیوٹس میں بھی ہم جائیں گے، دعویٰ اسٹالز لگائیں گے، وہاں پہ جا کے اسٹوڈنٹس کو انوالو کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتائیں گے۔ باقی سوشل میڈیا کیمپین ہماری چل رہی ہے، وہاں پہ پوسٹرز شیئر ہوتے ہیں، پوسٹر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کے حوالے سے ہیں، ایز اے لیڈر، ایز اے ریفارمر، ایز اے فادر، ایز اے فیملی مین، یہ ساری جو بھی فیلڈز ہیں زندگی کی، ان فیلڈز کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوائے حسنہ کیا تھا، اس کے بارے میں سوشل میڈیا کیمپین ہماری چل رہی ہے، آپ پوسٹرز دیکھ سکتے ہیں یوتھ کلب لاہور کے پیج پہ، اور ہم نے ڈسپلے پک اور کور پک بھی جو ہے وہ ایک ریلیز کی ہے۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ سب وہ لگائیے اپنے فیس بک کے پروفائل پہ، تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ ایک کیمپین چل رہی ہے۔ بہرحال یہ تو ایک تعارف تھا کیمپین کا، چھوٹا سا تعارف۔ تو ٹاپک جو ہے ہمارا آج کا انشاءاللہ، جس سے ہم شروع کرنے والے ہیں اس کیمپین کو، وہ ہے دا گریٹسٹ ریفارمر۔ واٹ از اے ریفارمر؟ کون بتائے گا ریفارمر کا کیا مطلب ہے، اور ریفارمر کیا ہوتا ہے، ریفارمر کیا کرتا ہے؟ جو کسی سوسائٹی میں چینجز لاتا ہے، ریفارمز لاتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، اور کس طرح کی ریفارمز سوسائٹی میں،
What kind of reforms? When we talk about reforms, किस तरह की reforms होती हैं society में? Positive reforms मतलब किस area में specifically? Character building, ठीक है, और social reforms, बिल्कुल. Social reforms क्या हैं जो society से related हैं? बिल्कुल सही है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि ज़िंदगी की हकीकत क्या है, ज़िंदगी का मकसद क्या है. सोशल रिफॉर्म्स की जहाँ तक हम बात करते हैं तो सोसाइटी में देखें, फैमिली भी आ जाती है, वुमेन राइट्स भी आ जाते हैं, माइनॉरिटी के राइट्स भी आ जाते हैं, एनिमल राइट्स भी आ जाते हैं, एजुकेशन सिस्टम भी आ जाता है. ये सारा सोसाइटी का हिस्सा है, इन्हें हम कहते हैं सोशल रिफॉर्म्स, सोशल इक्विटी, सोशल जस्टिस, ये सारी चीज़ें. फिर पॉलिटिकल रिफॉर्म्स भी इसमें आ जाते हैं. पॉलिटिकल रिफॉर्म्स के पॉलिटिकल कल्चर क्या है उस कंट्री का, और उस कंट्री में पॉलिटिक्स कैसे चल रही है, और पॉलिटिक्स बकायदा इस्लाम का एक हिस्सा है, सियासत बकायदा इस्लाम का एक हिस्सा है. फिर इसमें इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी आ जाते हैं. तो ये तीन चीज़ें हैं, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल. अब इस्लाम जब भी आया, इस्लाम शुरू से है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले से चला आ रहा है इस्लाम. शरीयत डिफरेंट है लेकिन दीन एक है अल्लाह का, और वह दीन क्या है? इस्लाम. हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से चल रहा है. फिरौन ने जब करप्शन फैलाई कहाँ पे? मिस्र में. तो अल्लाह ने किसको भेजा रिफॉर्म्स के लिए? मूसा अलैहिस्सलाम को. अब जब भी नबी रिफॉर्म्स लेकर आता है तो वो तीनों रिफॉर्म्स होती हैं, सोशल भी, पॉलिटिकल भी और इकोनॉमिक भी. सोसाइटी को बिल्कुल अपसाइड डाउन टर्न कर देते हैं इस्लामिक रिफॉर्म्स जो होती हैं. इसी तरह मिस्र में एक और फिरौन था जिसकी तरफ यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेजा गया, और जिस तरह से यूसुफ अलैहिस्सलाम रिफॉर्म्स लेकर आए वो इकोनॉमिक भी थी, सोशल रिफॉर्म्स भी थी और पॉलिटिकल रिफॉर्म्स भी थी. पॉलिटिकल रिफॉर्म वो ऐसी थी कि अल्लाह का कानून वहाँ पे नाफिज हो गया. सोशल वो ऐसी थी कि सोशल इक्विटी, सोशल जस्टिस, इनजस्टिस उन्होंने ख़त्म कर दिया. इकोनॉमिक वो ऐसी थी कि सूद का खात्मा कर दिया, और वहाँ पे ज़कात का सिस्टम और माल गनीमत का सिस्टम, चैरिटी वगैरह का सिस्टम उन्होंने वहाँ पे जाके इन्फोर्स किया. अब यही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए हैं तो उनकी रिफॉर्म स्टडी करने से पहले ज़रूरी है कि हम कंडीशन ऑफ वर्ल्ड जानने की कोशिश करें कि इस्लाम से पहले जो है ना दुनिया की कंडीशन क्या थी, और फिर हम देखेंगे कि आज दुनिया की कंडीशन क्या है, आज भी क्या उन्हीं रिफॉर्म्स की ज़रूरत है. सो लेट्स मूव ऑन, वर्ल्ड बिफोर इस्लाम. अच्छा, आप में से नॉलेज होगा माशाल्लाह मेजॉरिटी को कि इस्लाम से पहले कितनी सिविलाइजेशंस थी. विच सिविलाइजेशन वॉज मोस्ट पॉपुलर बिफोर इस्लाम? सकाफत जी कितनी थी, और कौन सी जो है वो सबसे ज़्यादा मशहूर थी, या कौन सी सबसे ज़्यादा पावर में थी? रोमन सिविलाइजेशन, भाई ने कहा बिल्कुल ठीक है. रोमन सिविलाइजेशन के दो हिस्से थे, वेस्टर्न और ईस्टर्न रोमन एम्पायर. वेस्टर्न रोमन एम्पायर तो वहाँ इटली में बैठे हुए थे और वहाँ पे उनका कैपिटल था. ईस्टर्न रोमन एम्पायर को कहते थे बाइजेंटाइन एम्पायर, ठीक है, ये आप देख रहे हैं, दिस इज़ द बाइजेंटाइन एम्पायर. बाइजेंटाइन एम्पायर ये देखें इटली, ओके, ये यूरोपियन कंट्रीज ही हैं, पार्ट ऑफ टर्की, डेफिनेटली कॉन्स्टेंटिनोपोल इसका जो है वो कैपिटल था, पार्ट ऑफ सीरिया, पैलेस्टाइन, जॉर्डन, इजराइल जो आज का करंट इजराइल है, देन इजिप्ट, डेफिनेटली पार्ट ऑफ इजिप्ट एंड नॉर्दर्न अफ्रीका. ये जो सारा था ये बाइजेंटाइन एम्पायर था, इट वॉज़ अ वेरी पावरफुल एम्पायर. और दूसरा जो एम्पायर था वो यहाँ पर था, सेसेनियन एम्पायर, और इसको हम कहते हैं पर्शियन एम्पायर, सेसेनिड एम्पायर, पर्शियन एम्पायर. बाकी ऊपर अगर चले जाएं तो चाइनीज़ एम्पायर और हिंदू एम्पायर था, इंडियन एम्पायर. लेकिन चाइनीज़ और इंडियन सिविलाइजेशन जो है वो इतनी को पावरफुल नहीं थी. दुनिया के सुपर पावर अगर हम कहेंगे तो कहेंगे सेसेनिड एम्पायर को. पर्शियन एम्पायर बहुत पावरफुल था उस दौर में, और उसके बाद बाइजेंटाइन एम्पायर. अब इन दोनों की जो है वो आपस में काफ़ी झड़प चल रही थी और पावर स्ट्रगल चल रही थी इन दोनों के दरमियान, सेसेनिड एम्पायर और बाइजेंटाइन एम्पायर की. तो ये तो है वर्ल्ड बिफोर इस्लाम. अब इस वर्ल्ड की कंडीशन क्या थी इस्लाम से पहले, वो हम इंशाल्लाह थोड़ी सी जानने की कोशिश करते हैं. पोप ग्रेजरी एक कंटेम्प्रेरी थे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, यानी उन्हीं के ज़माने से ताल्लुक़ रखने वाले थे. उनके उस ज़माने से मुराद है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, नबूवत मिलने से पहले. उनका एक कोट है, बड़ा ज़बरदस्त कोट है, ये उनकी पोइम का हिस्सा है. ये पोइम उन्होंने लिखी थी 594 CE में, और ये पोइम लिख के आप देख रहे हैं कि किस तरह से वो दुनिया की कंडीशन के बारे में जो है वो अफसोस कर रहे हैं, किस तरह से अपने आंसू बहाते हुए गॉड से जो है वो शिकायत कर रहे हैं. और वो क्या कहते हैं कि व्हाट इज़ देयर नाउ आई आस्क ऑफ डिलाइट इन दिस वर्ल्ड. कहते हैं कि दुनिया में अब कुछ भी नहीं रहा डिलाइट के लिए. एवरीवेयर वी ऑब्जर्व स्ट्राइफ,
جہاں دیکھو اسٹرائف دیکھنے کو ملتا ہے. اسٹرائف سے کیا مراد ہے؟ دنگا فساد. فیلڈز آر ڈی پاپولیٹڈ, فیلڈز جو ہیں وہ ڈی پاپولیٹڈ ہیں, لوگ ڈر کے باہر نہیں نکلتے اور لوگوں کو وہاں سے بھگا دیا گیا ہے. دا لینڈ ہیز ریٹرن ٹو سالیٹیوڈ, اور لینڈ میں خاموشی چھائی ہوئی ہے. کس لیے خاموشی چھائی ہوئی ہے؟ کرپشن اور قتل و غارت اور یہ ساری چیزوں کی وجہ سے. اینڈ یٹ دا بلوز آف ڈیوائن جسٹس ہیو نو اینڈ, بیکاز امنگ دا بلوز دوز گلٹی آف ایول ایکٹس آر ناٹ کریکٹڈ. وہ کہتا یہ ہے کہ امیر امیر ہوتا جا رہا ہے, غریب غریب ہوتا جا رہا ہے, جسٹس جو ہے وہ گاڈ کا لگتا ہے غریبوں پہ آ رہا ہے, امیروں پہ کوئی جسٹس آ نہیں رہا گاڈ کا, جس کی وجہ سے وہ شکایت کر رہا ہے انڈائریکٹلی گاڈ سے کہ دنیا کی یہ بہت بہت ہی دردناک سچویشن وہ بتا رہا ہے کہ کتنی کرپشن پھیل گئی ہے اس کے ورلڈ میں. اور اس کا ورلڈ کون سا تھا؟ بائزنٹائن امپائر. اب بائزنٹائن امپائر میں اس وقت پولیٹیکل ٹرمائل بہت چل رہا تھا اور وہاں پہ ریلیجیس اسٹرائف اور سیکٹیرینزم بہت زیادہ تھا. کرسچنز آپس میں ایک دوسرے کو مار رہے تھے. کرسچنز کے جو ڈفرینٹ سیکٹس تھے, جو ڈفرینٹ فرقے تھے کرسچنز کے, یہ تو بائزنٹائن امپائر کا حال ہوا. پرشین امپائر میں کیا چل رہا تھا؟ وہاں پہ بھی پولیٹیکل اسٹرائف چل رہی تھی, پاور اسٹرگل چل رہی تھی, باپ بیٹے کا دشمن ہو گیا تھا, بھائی آپس میں ایک دوسرے کا قتل و غارت کر رہے تھے. کس لیے؟ جسٹ فار پاور. وومین کا وہاں پہ کیا اسٹیٹڈ تھا پرشین امپائر میں؟ وومین کو لٹرلی ڈیگریڈ کیا جاتا تھا, کونکوبائنز اور پروسٹیٹیوٹس کا اسٹیٹس وہاں پہ دیا جاتا تھا. وومین ہیڈ لٹرلی نو رائٹس, کوئی ڈیورس کے رائٹس نہیں تھے ان کے پاس, کوئی پراپرٹی رائٹس نہیں تھے, دیور جسٹ سوسائٹی بٹر فلائز ان بوتھ امپائرس, یہاں پہ بھی اور وہاں پہ بھی. انڈین سویلائزیشن میں کیا چل رہا تھا؟ ستی کی ایک جو ہے وہ رسم چل رہی تھی. اس میں کیا ہوتا ہے کہ شوہر جب فوت ہوتا ہے تو بیوی کو بھی ساتھ میں جلا کے مار دیا جاتا ہے. تو انڈین سویلائزیشن میں یہ, چائنیز سویلائزیشن کے بارے میں بھی یہی آتا ہے, آپ پڑھ سکتے ہیں کہ چائنیز سویلائزیشن بیفور اسلام, وہاں پہ بھی پولیٹیکل اکنامک اور سوشلی جو ہے وہ ڈیگریڈیشن ہی ہو رہی تھی. یہ کئی ویسٹرنرز کے کوٹس ہیں اس کے بارے میں. عرب کا کیا جو ہے وہ وہاں پہ اس وقت سچویشن تھی؟ آپ ایک بک اسٹڈی کریں اگر آپ کو انٹرسٹ ہے ہسٹری میں, پروفیسر پی کے ہٹی کی بک ہے. پروفیسر پی کے ہٹی از اے بگ نیم وین اٹ کمز ٹو اسلامک ہسٹری, اور یہ ایک اورینٹلسٹ ہیں, ویسٹرنر ہیں, نان مسلم ہیں, اور انہوں نے بک لکھی ہے ہسٹری آف عربز. اس بک میں وہ عربز کی کنڈیشن بتاتے ہیں کہ عربز, میں آپ کو ویسے خلاصہ دیتا ہوں کہ کیا وہ کہتے ہیں, کچھ اچھے اوصاف بھی بتاتے ہیں عربز کے, بہت اچھے اوصاف, لیکن خلاصہ یہ کہ عرب جو تھی نا ایک بدماش قوم تھی, اور چور چکے, کوئی انٹیگریٹی نہیں تھی ان میں, کوئی رولز نہیں تھے, کوئی پرنسپلز نہیں تھے, ان کا ٹرائبل سسٹم بہت اسٹرانگ تھا, لیکن یہ ایسی جنگجو اور ایسے بدماش قسم کے لوگ تھے کہ لٹیرے تھے. یہ کھڑے ہوتے تھے راستے میں, ڈیزرٹس میں, کس کو لوٹنے کے لیے؟ قافلوں کو لوٹنے کے لیے, سیرینز کو لوٹنے کے لیے, بائزنٹائنز کو لوٹنے کے لیے, یہ ان کا پیشہ تھا بیسکلی, لوٹ مار کر کے اور ڈاکے ڈال کے جو ہے یہ جی رہے تھے. بیڈوینز انہیں کہتے تھے, بدو جو ہیں, بدو بیڈوینز عرب جو تھے. اس کے علاوہ وومین کا کیا اسٹیٹس وہاں پہ تھا؟ یہ ابھی ہم کورٹ پڑھیں گے. یہ کورٹ بائی دا وے کس کا ہے؟ کنگ نجاشی کی کورٹ میں کس نے اسپیچ کی تھی؟ کنگ نجاشی کی کورٹ میں گئے تھے صحابہ کی ایک جماعت ہجرت کر کے ابیسینیا میں, اور وہاں پہ جا کے انہوں نے ایک تاریخی اسپیچ دی تھی. عمر بن الاس ان کو لینے گئے تھے, عمر بن الاس قریش کی طرف سے گئے تھے انہیں واپس لانے کے لیے, لیکن وہاں پہ ایک صحابی رسول تھے, انہوں نے کنگ نجاشی کے سامنے بڑی زبردست ہسٹوریکل اسپیچ کی, وچ از دس. وہ ہسٹوریکل اسپیچ کیا تھی وہ ابھی ہم دیکھیں گے, لیکن وہ کون تھے جنہوں نے ہسٹوریکل اسپیچ دی تھی؟ جعفر بن ابی طالب. ایبسلیوٹلی جعفر بن ابی طالب کی یہ اسپیچ ہے. اسپیچ سے ظاہر ہوتا ہے کہ عربیا کی کنڈیشن اس وقت کیا چل رہی تھی. یہ وہ قوم ہے عربیا, میں بتاتا چلوں, انہوں نے ایک بیٹل لڑی تھی شی کیمل کے اوپر, اوس اور خزرج کے جو ٹرائبز تھے. سات صدیوں سے وہ بیٹل چلی آ رہی تھی, بیٹل آف بارسوسا. وہ بیٹل کی وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ ایک بوڑھی عورت تھی, اس کی ایک شی کیمل تھی, اس کا نام بارسوسا تھا. اس شی کیمل نے ہمسائے کے کھیت میں جا کے جو ہے نا وہاں پہ جا کے تھوڑا سے کراپس کو کھایا اور وہاں پہ جا کے چرنے لگ گئی. اس بات پہ لڑائی شروع ہوئی, اور اس بات پہ لڑائی ہوتے ہوتے سات صدیاں بیت گئیں, قتل و غارت ہوا, خون خرابہ ہوا, اور نفرتیں پھیلی ہوئی تھیں اوس و خزرج میں. یہ اس طرح کے لوگ تھے عرب جو تھے نا, یہ پروفیسر پی کے ہٹی کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. یہ ایسے لوگ تھے کہ چھوٹی چھوٹی بات پہ سات سات صدیاں یہ لڑتے تھے, اور لڑنا ان کا مشغلہ تھا, اور ان سے دوسری قومیں اس حوالے سے ڈرتی تھیں کہ چور چکے بدماش قسم کے لوگ ہیں. او کنگ, کہتے ہیں کہ اے بادشاہ, وی ور این انسیولائزڈ پیپل, کوئی ہماری سویلائزیشن نہیں ہے, ہم انسیولائزڈ ہیں, ہمارے کوئی مینرز نہیں ہیں, ورشپنگ آئیڈلز, ایٹنگ کارپسز.
ये इतने खतरनाक लोग थे अरब्स के, जंग जब करते थे उसके बाद जो है ना वो कॉप्सेस को खाया करते थे, आंखों को आंथड़ियाँ निकाल के, और पूरा जो है ना वो डेड बॉडी को एक्सपोज कर देते थे. सो ही सेइंग ईटिंग कॉप्सेस कमिटिंग अबोमिनेशंस, यानी कि ऐसी हरकत जो बताने के लायक नहीं है, बहुत ही बुरी हरकतें, अबोमिनेशन, ब्रेकिंग नेचुरल टाइज, छोटी छोटी बात पर लड़ना, नेचुरल टाइज को ब्रेक कर देना, ट्रीटिंग गेस्ट बैडली, एंड आर स्ट्रॉन्ग डिवाउर्ड आवर वीक, और जो हमारे स्ट्रॉन्ग थे वो खाते थे माल किनका, यतीमों का, मिस्कीनों का, वीक के राइट्स जो है वो जमन कर जाते थे. दस वीवर हम ऐसे थे अनटिल गॉड सेंट अस एन अपोस्टल हुज लीनियज ट्रुथ ट्रस्टवर्दीनेस एंड सिलिमेंसी वी नो. ही समंड अस टू एक्नॉलेज गॉड्स यूनिटी एंड टू वर्शिप हिम एंड टू रिनाउंस द स्टोन्स एंड इमेजेस. ये है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो टीचिंग जिनकी वजह से रिफॉर्म्स आई, जिनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे. सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रिफॉर्म लाए वो थी तौहीद की रिफॉर्म. ही टोल्ड ह्यूमन बींग्स कि देर इज़ ओनली वन गॉड. रिफॉर्मेशन हमेशा, आप अंबिया की दावत सुन लें, मूसा अलैहिस्सलाम की, नूह अलैहिस्सलाम की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, यूसुफ अलैहिस्सलाम की, सब ने बात कहाँ से शुरू की कि योर गॉड इज़ वन गॉड, ला इलाहा इल्लल्लाह. सब की दावत का मरकज ही तौहीद था, ला इलाहा इल्लल्लाह. साबित यह हुआ कि सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाने के लिए सबसे पहली शर्त क्या है कि वी हैव टू सबमिट बिफोर दैट वन गॉड. सो ला इलाहा इल्लल्लाह. ही टोल्ड अस, ही समंड अस टू एक्नॉलेज गॉड्स यूनिटी एंड टू वर्शिप हिम एंड टू रिनाउंस द स्टोन्स एंड इमेजेस. ही कमांडेड अस टू स्पीक द ट्रुथ. फ्रॉम द अर्लीस्ट टीचिंग्स ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज दैट यू शुड स्पीक द ट्रुथ एंड बी फेथफुल टू आर एंगेजमेंट्स. अब देखें, पहले तौहीद की बात की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने. मक्की सूरतों का अगर हम जिक्र करें तो मक्कन, जितनी भी मैकन सूरज हैं उनकी थीम क्या है मैकन सूरज की? एक तो तौहीद, इंट्रोडक्शन ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह सुब्हान व तआला, कि हु इज अल्लाह, ही इज वेरी पावरफुल, ही इज द मोस्ट पावरफुल गॉड एंड ही इज द ओनली वन गॉड. एक तो ये. दूसरी क्या थीम आपको मिलती है मक्कन सूरज की? आखरत, फिक्र आखरा. यानी कि आप देखेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब रिफॉर्म कैसे ला रहे हैं उन लोगों में जो चोर चक्के बदमाश किस्म के लोग हैं, जिस सोसाइटी में जो है वो तबाही फैली हुई है. एक, उन्हें इंट्रोडक्शन करा रहे हैं ऑलमाइटी अल्लाह सुब्हानहू व तआला का, कि यू शुड नो कि हु इज़ गॉड. और कुरान में इतना पावरफुल इंट्रोडक्शन है अल्लाह सुब्हानहू व तआला का. कुरान हम डेली पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मंडे से लेकर थर्सडे यहाँ पे कुरान क्लासेस होती हैं, उसमें हम इंट्रोडक्शन ही पढ़ते हैं अल्लाह का. वो इंट्रोडक्शन जब बंदा पढ़ता है, जब बंदा सुनता है और जब बंदा उसको समझने की कोशिश करता है तो हो ही नहीं सकता कि वो बंदा इनजस्टिस करे. क्यों? कल ही हमने एक आयत पढ़ी है, कल मैं पढ़ा रहा था स्टूडेंट्स को, वो आयत क्या थी? सूरह रूम की आयत है. उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि डू दे नॉट सी देयर ओन सेल्फ, क्या ये अपने आप को नहीं देखते, क्या ये अपने बारे में तदब्बुर नहीं करते, अपने आप को नहीं देखते? देन वाई डू दे नॉट सबमिट टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला, फिर ये अल्लाह के आगे क्यों नहीं झुकते? इसकी क्या हिकमत है? अल्लाह ने बात क्यों की है? ये अपने आप को क्यों नहीं देखते? देखें, इंसान अगर अपने आप को देखे तो इंसान कितने प्रोपोर्शन में बना हुआ है, कितनी परफेक्शन में बना हुआ है. अल्लाह ने इंसान को कितनी सलाहियतें दी हैं, कितनी इंटेलिजेंस दी है, कितनी इंटेलेक्ट दी है अल्लाह ने इंसान को. इंसान अपने आप को देखे और फिर सोचे कि जिसने मुझे इस तरह का बनाया वो रब कैसा होगा, और जिसने इतने ज़्यादा इंसानों को बनाया, बिलियंस ऑफ ट्रिलियंस ऑफ ह्यूमन बींग्स को बनाया, इंटेलेक्चुअल्स को बनाया, बड़े बड़े अकाबिर ऐसे ऐसे इंसानों को बनाया जिनके बारे में हम, जिनको हम आइडियलाइज करते हैं, तो उनका रब कैसा होगा? तो कुरान में इस तरह की आयाज़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में कि नो अल्लाह, रिकग्नाइज हु इज़ योर लॉर्ड. और सेकेंड चीज़ जो उन्होंने रिफॉर्मेशन के हवाले से की वो थी किरदार साजी, बिकॉज इट ऑल बिगिंस विद योर ओन सेल्फ. जब तक इंसान अपने किरदार का एनालिसिस नहीं करता तब तक रिफॉर्मेशन बड़ी मुश्किल हो जाती है. क्योंकि सोशल रिफॉर्मेशन ने कैसे आना है? इंडिविजुअल से. इंडिविजुअल इज़ द बेसिक यूनिट ऑफ सोसाइटी. उसने ही आगे जाके फैमिली बनाना है, उसी फैमिली ने बाहर जाके इंस्टीट्यूशंस में जाना है, उन्हीं इंस्टीट्यूशंस को रन इंडिविजुअल्स ने करना है. तो इट ऑल स्टार्ट्स विद द इंडिविजुअल. इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो करेक्टर बिल्डिंग उनकी की, जो करेक्टर उनका स्ट्रॉन्ग किया, जो उनकी रूट्स स्ट्रॉन्ग की, ऐसा बना दिया उन्हें, इतना स्ट्रॉन्ग बना दिया कि बड़े से बड़ा तूफान आ जाए, कोई प्रॉब्लम आ जाए, कोई इम्तिहान आ जाए, वो अपनी जगह से हिलेंगे नहीं. यानी उनकी रूट्स बहुत स्ट्रॉन्ग कर दी. और रूट्स कैसे स्ट्रॉन्ग होती हैं? यकीन करें, ये जो अकीदा है हमारा, ये जो है ना कि ला इला इल्लल्लाह, इसको अगर हम समझ जाएं, अगर इंसान समझ जाए अल्लाह के एट्रीब्यूट्स क्या हैं. अगर आप 99 नेम्स ही पढ़ लेना अल्लाह के,
ڈیٹیل کے ساتھ، سمجھ کے، توجہ کے ساتھ، اور ان کو گراسپ کر لیں، تو یقین کریں آپ ایک ایسے ٹری کی طرح بن جائیں گے جس کی روٹس اتنی اسٹرانگ ہیں. آپ ڈسپوائنٹمنٹ آپ کو ہوگی، آپ کو 5 سے 10 منٹ لگیں گے اس ڈسپوائنٹمنٹ کو اوور کم کرنے کے لیے، جبکہ وہ بندہ جس کو اللہ کا انٹروڈکشن نہیں ہے اس کو شاید سال سال لگ جاتا ہے. 2-2 سال لوگ ڈسپوائنٹمنٹ کو اوور کم کرنے کے لیے لگا دیتے ہیں. لوگ جب ڈمپ ہوتے ہیں کہیں سے، گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کلچر، کوئی ڈسپوائنٹمنٹ ہو جاتی ہے، ایکسپیکٹیشن کوئی پوری نہیں ہوتی، اٹ ٹیکس ایئرز ٹو ہیل، ایسے ہی ہے نا. لیکن مسلم جو ہوتا ہے، جو سمجھ چکا ہے اللہ کو، جو آخرت کے کانسیپٹ کو سمجھ چکا ہے، جو دنیا کی حقیقت کو سمجھ چکا ہے، اس کو میں شرط لگا کے کہتا ہوں 5-10 منٹس لگیں گے ڈسپوائنٹمنٹس کو اوور کم کرنے کے لیے. بس اتنی اسٹیبل پرسنالٹی. یہ اسٹیبل پرسنالٹی تھی صحابہ کی. جب اس طرح کی اسٹیبل پرسنالٹیز بنتی ہیں تو سوسائٹی میں آٹومیٹکلی ریفارم آتی ہی آتی ہے. ریفارمیشن کو ہم ذکر کریں گے ول ڈیورنٹ کے کوٹ کے مطابق. اس سے میں آپ کو ثابت کروں گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ریفارم لے کے آئے تھے، دنیا میں کوئی بندہ وہ ریفارمیشن نہیں لے کر آیا. لیٹس موو فارورڈ. اچھا، اب کردار سازی کے حوالے سے ہی کمانڈیڈ اس ٹو اسپیک دا ٹروتھ، سچ، بی فیتھ فل ٹو آر انگیجمنٹس. کتنی امپورٹنٹ بات ہے کہ تم اپنی کمٹمنٹس کو نبھاؤ، اپنی انگیجمنٹس کو جو ہے وہ نبھاؤ، مائنڈ فل آف دا ٹائز آف کنشپ، اور تم جو ہے رشتے داریوں کو نبھاؤ، اینڈ کائنڈلی ہاسپٹیلٹی، اور ہاسپٹیلٹی دکھاؤ اپنے گیسٹ کو، اینڈ ٹو ریفرین فرام کرائمز اینڈ بلڈ شیڈ. ہی فاربیڈ اس ٹو کمٹ ابامینیشن اینڈ ٹو اسپیک لائز اینڈ ٹو ڈیواور دا پراپرٹی آف آرفنز، ٹو ویلیفائی چیسٹ وومین. اب اس سوسائٹی میں جو ہے وومین کی کوئی اوقات نہیں تھی. اس سوسائٹی میں وومین کو باقاعدہ ان پہ الزام لگائے جاتے تھے، ایلیگیشنز لگائی جاتی تھیں، طرح طرح کے ناموں سے بلایا جاتا تھا، چھیڑ خانیاں کی جاتی تھیں. جس طرح سے آج ویسٹرن سویلائزیشن کو آپ دیکھیں، ریپ سانگز میں وومین کو کن ناموں سے پکارا جاتا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. کبھی کوئی گالی دے کے، کبھی کوئی گالی دے کے، اس طرح ان کی موویز میں وومین کی کیا اوقات ہے. وومین کو سوسائٹی بٹر فلائی انہوں نے بنایا ہوا ہے. اینڈ ہی کمانڈیڈ اس ٹو ورشپ گاڈ الون اینڈ ناٹ ایسوسیٹ اینی تھنگ ود ہم، اینڈ گیو اس آرڈرز اباؤٹ پریئر، آرمز گیونگ اینڈ فاسٹنگ. یہ تو ہے کنڈیشن آف عربیا بفور دا ایڈوینٹ آف اسلام، اور وٹ وار دا بیسک سوشل ریفارمز وچ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم براٹ ان دا عربین سوسائٹی. اب ہم ڈسکس کریں گے انشاءاللہ ہماری جو کرنٹ سوسائٹی ہے. کرنٹ سوسائٹی کو دیکھیں، ڈسکس کرنا اس لیے ضروری ہے، ہو سکتا ہے آپ کی کسی سے ڈبیٹ ہو جائے. لبرل ماشاء اللہ آج کل کافی زیادہ پاکستان میں، دیسی لبرلز اور یہ سیکولر طبقہ جو ہے، ان کو کچھ پروف کرنے کے لیے ہمیں اسٹیٹسٹکس بتانا پڑتے ہیں کہ وائی وی نیڈ اسلام، وائی اسلام از دی اونلی سولوشن. تو میں نے جو ورک شاپ ڈیزائن کی ہے اس پرسپیکٹو سے ڈیزائن کی ہے کہ ہم گلوبل سینیریو کو سمجھیں، آج کی دنیا کی حالت ذرا دیکھیں، انالیسس کریں. جی دیکھیں، لبرل طبقہ وہی ہے نا جو مادر پدر آزادی کی باتیں کرتے ہیں، اور جو فری تھنکنگ کی بات کرتے ہیں کہ ہمیں فری ہو کے سوچنا چاہیے، ہمیں مادر پدر آزاد زندگی گزارنی چاہیے، ہم پہ ریسٹرکشنز نہیں ہونی چاہیے، ہمیں جو ہے وہ ریلیجن کے ڈومین سے باہر جا کے بھی سوچنا چاہیے، اور ہمیں جو ہمارا دل کرتا ہے وہ ہمیں کرنا چاہیے. یہ اس طرح کی ذہنیت کے جو لوگ ہوتے ہیں، بیسکلی انہیں ان شارٹ لبرل کہا گیا. تو بہرحال دنیا کی کنڈیشن آج کیا ہے، اینڈ وائی وی نیڈ سچ ریفارمیشنز اگین. اکارڈنگ ٹو دس سروے کنڈکٹڈ بائی چیپمین یونیورسٹی سروے آف امیریکن فیئرز 2015، سب سے ٹاپ فیئر جو امیریکنز کا اس وقت ہے، ٹاپ فیئر وہ یہ ہے کہ کرپشن آف گورنمنٹ آفیشلس. سب سے ٹاپ فیئر ہے کہ کرپٹ ہیں ان کے گورنمنٹ کے آفیشیل. یہ ہم کس کی بات کر رہے ہیں، جس کی ہم مثالیں لوگوں کو دیتے ہیں کہ امریکہ بہت آنیسٹ کنٹری ہے، اور بڑی زبردست ان کی ایڈمنسٹریشن ہے، بڑی زبردست ان کی گورننس ہے. امریکن لوگوں کو کا ٹاپ فیئر ہے کہ کرپشن کریں گے ہمارے گورنمنٹ آفیشلس، پتہ نہیں کس طرح کی پالیسیز بنائیں گے، کیا کریں گے، وی ڈونٹ نو وٹ دے آر ڈوئنگ. دس پروز کہ کرپشن اس وقت دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے میں اسٹیٹسٹکس آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا پتہ ہے آپ کو، اٹس این این جی او، اٹس این آرگنائزیشن بیسیکلی جو کہ کرپشن انڈیکس نکالتی ہے. اس نے کچھ ریٹنگز اور ایک کرائٹیریا، ایک اسٹینڈرڈ نکالا ہوا ہے کہ وٹ از کرپشن، اور کرپٹ کنٹریز جو کرپشن میں انوالوڈ ہیں اس کرائٹیریا کو پورا کرتی ہیں کہ نہیں کرتی ہیں. سو ان کے اسٹینڈرڈ اور کرائٹیریا کے مطابق پاکستان کا رینک ہے اس وقت 53rd کنٹری، اور نمبر ون جو کرپٹ کنٹری ہے وہ سوڈان ہے، اور نائجیریا ہے، اور افریقن کنٹریز جو ہیں یہ نمبر ون کرپٹ کنٹریز ہیں. اور سب سے لیس کرپٹ کنٹری جو اس وقت ہے دنیا کی وہ ڈنمارک ہے، اکارڈنگ ٹو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل.
پاکستان کا نمبر ہے 53rd, لیکن پاکستان کا کرپشن انڈیکس ہے 70 out of 100, یعنی کہ 70% پاکستان کرپٹ ہے اور 30% پاکستان کرپٹ نہیں ہے, جبکہ سوڈان اور وہ جو باقی کنٹریز ہیں ان کا انڈیکس ہے 89% اور 91%. 91% پیپل اوور دیئر آر کرپٹ. اب یہ کس طرح سے انہوں نے انڈیکس نکالا, کس طرح سے اسٹینڈرڈ نکالا, یہ ایک اور بات ہے, لیکن اٹس اے انٹرنیشنلی ریکگنائز باڈی, اس کو مانا جاتا ہے پوری دنیا میں. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق اس وقت دنیا میں جو بڑی بڑی پرابلمس ہیں کرپشن کی وجہ سے جو افیکٹ ہو رہی ہیں, وہ پرابلمس کیا ہیں, 2015 کا سروے ہے, ان میں نمبر ون پرابلم جو وہ کہتے ہیں جو اس وقت کرپشن کی وجہ سے بہت زیادہ افیکٹ ہو رہی ہے, وہ ہے چائلڈ لیبر, کہ بچے جو ہیں کرپشن, کیسی کرپشن, ایجوکیشن میں کرپشن, ایجوکیشن سیکٹر صحیح نہیں ہے, بچے تعلیم نہیں حاصل کر سکتے, امپلائمنٹ اپرچونیٹیز نہیں نکل رہی ہیں, اور جو وہ لوگ ہیں جو پولیٹیشنز ہیں وہ اپنے پیسے کھائی جا رہے ہیں اور بچوں کے بارے میں کچھ بھی نہیں سوچ رہے, جس کی وجہ سے اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے چائلڈ لیبر. بنگلہ دیش میں, انڈیا میں, پاکستان میں, افریقن کنٹریز میں, نیپال میں, اسپیشلی یہ جو ایشیا کا ریجن ہے, اس میں چائلڈ لیبر ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور یہ پوری ایک انڈسٹری ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو بھکاری بچے ہوتے ہیں اس کے پیچھے پوری ایک بھتا خوری کی انڈسٹری ہے, جو بھتے لیتے ہیں اور وہ کی لڑی پولیٹیشنز تک جاتی ہے, وہ بھتا پولیٹیشنز تک جاتا ہے, یعنی کہ اتنی اسٹرانگ انڈسٹری ہے. بیکاز آف کرپشن چلڈرن آر سفرنگ, سو مینی چلڈرن دے آر سفرنگ اکارڈنگ ٹو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل. سیکنڈ تھنگ از ہیومن ٹریفکنگ. آپ کو پتا ہے پاکستان سے بھی بچے اغوا ہو رہے تھے ریسنٹلی, بہت زیادہ وہ اغوا ہو کے ایز سیکس سلیوز اور ایز ہیومن سلیوز سولڈ کیے جاتے ہیں, اور وہاں پہ ان سے چائلڈ لیبر کروائی جاتی ہے اور بہت سے ایسے کام کروائے جاتے ہیں جو کہ میں یہاں مینشن نہیں کر سکتا, لیکن یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور اس کے پیچھے بھی کرپشن انوالوڈ ہے. کرپشن کیسے انوالوڈ ہے کہ بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ وہ اس میں ویسٹڈ انٹرسٹ رکھے ہوئے ہیں, اور بڑے بڑے پولیٹیشینس کے اس میں ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, کیونکہ ہیومن ٹریفکنگ جو ہے بہت بڑا بزنس ہے اس وقت دنیا میں. ان افریقہ چائلڈ مورٹیلٹی تیسری چیز ہے جو اس وقت بہت زیادہ افیکٹ ہو رہی ہے اکارڈنگ ٹو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل. کہتے ہیں کہ 1 in 8 چلڈرن ڈائی بفور دے ٹرن 5 ان افریقہ. چائلڈ مورٹیلٹی کہتے ہیں کہ بچے بلوغت سے پہلے جو ہے وفات پا جائیں. اب افریقہ میں آپ کو پتہ ہے کہ اتنی زیادہ غربت کیوں ہے, بچے وہاں پہ 5 سال سے پہلے کی عمر سے کیوں وفات پا جاتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ پینے کا پانی نہیں ہے, بیسک فیسلٹیز نہیں ہے, بیسک ہیلتھ فیسلٹیز وہاں پہ نہیں ہے, وہاں پہ فوڈ کراپس کی جگہ کیش کراپس اگائی جا رہی ہیں, چونکہ وہاں کیش کراپس ہوتی ہیں وچ برنگ کیش, سچ ایز یہ جو چرس کی کراپس ہوتی ہیں وہاں پہ جا کے وہ اگائی جا رہی ہیں, کیونکہ وہاں پہ وہ بہت زیادہ پائی جاتی ہیں اور فوڈ کراپس کو اتنا انکریج نہیں کیا جا رہا. پھر وہاں پہ شیل جیسی انڈسٹریز آئل ڈھونڈنے جاتی ہیں اور وہاں پہ جا کے آئل اسپلیج کر دیتی ہیں. شیل پہ پورا ایک کیس چل رہا ہے, آپ کو پتہ ہے ابھی تک چل رہا ہے شیل پہ ایک کیس. وہ کیس کیا ہے کہ نائجیریا میں یہ گئے تھے اور وہاں پہ انہوں نے آئل اسپلیج کر دی, ایک بہت بڑا ریور تھا نائجیریا کا, اس میں آئل اسپلیج ہو گئی, لوگ مرنے لگ گئے, لوگوں کو پانی جو تھا اوبیسلی کنٹیمنیٹیڈ ہو گیا. تو یہ کیس ابھی تک شیل پہ چل رہا ہے, انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا نیوز میں. بہرحال چائلڈ مورٹیلٹی ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے اس وقت دنیا کا, کہ بچے وفات پا رہے ہیں 5 سال کی عمر سے, اسپیشلی ان افریقہ, اور انڈیا میں بھی چائلڈ مورٹیلٹی کا ریٹ بہت زیادہ ہے. اب دیکھیں اس وقت دنیا کی جو کنڈیشن ہے اس میں 3 فیلڈز افیکٹ ہو رہی ہیں جو کس سے ریلیٹڈ ہیں, معصوم بچوں کے ساتھ. کون سی فیلڈ؟ چائلڈ لیبر, چائلڈ مورٹیلٹی, اور تیسری ہیومن ٹریفکنگ, یعنی کہ معصوم بچے ڈائریکٹلی انوالوڈ ہیں اس پرابلم سے, کرپشن کے پرابلم سے. یہ ہے ہماری اس تہذیب اور ماڈرن سویلائزیشن کے پھل, جس کی ہم بڑی تعریفیں کرتے ہیں کہ ماڈرن سویلائزیشن نے انسان کو بہت کچھ دیا اور ماڈرن سویلائزیشن نے انسان کے لیے بڑی آسائشیں بنائی ہیں, لیکن ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کچھ اور بتا رہی ہے. آگے کیا کہتی ہے کہ ٹیررزم ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور ٹیررزم کے پیچھے بھی کرپشن انوالوڈ ہے. کیسے کرپشن انوالوڈ ہے؟ ٹیررسٹ کیسے پیدا ہوتا ہے؟ ٹیررسٹ بیٹھے بٹھائے پیدا نہیں ہوتا. ٹیررسٹ تب پیدا ہوگا جب سوشل انجسٹس وہاں پہ پھیل جائے گا اس کنٹری میں, جب وہاں پہ رائٹس نہیں دیے جائیں گے, جب آپ وہاں پہ جا کے اس کے ماں باپ کو مار دیں گے یا بچوں کو مار دیں گے, تو اس نے تو پھر ٹیررسٹ ہی بننا ہے نا. عراق میں کتنے بندے مارے بش نے اور ٹونی بلیئر نے, آپ کو پتا ہے اکارڈنگ ٹو اسٹیٹسٹکس 1 million سے زیادہ سویلینز عراق میں مارے انہوں نے, اور یہ ریکارڈ پہ ہے, ابھی پتا نہیں کتنے مارے ہیں واللہ عالم, بٹ اکارڈنگ ٹو دا ریکارڈ 1 million سویلینز انہوں نے قتل کیے وہاں پہ. اور کس بہانے سے قتل کیے؟ بہانہ کیا تھا؟ ویپنز آف میس ڈسٹرکشن. وہ وہاں پہ ملے ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن؟ آج تک نہیں ملے. اور ریسنٹلی ٹونی بلیئر اور بش نے کیا کہا ہے؟
उन्होंने कहा सॉरी. दे जस्ट सेड वन वर्ड सॉरी और उनको कोई नहीं पकड़ा, बिकॉज दे आर करप्ट इंडिविजुअल्स. उनके हाथ में सब कुछ है, उनके हाथ में मोनोपोली है, उनके हाथ में डिस्क्रिशन है, दे हैव द पुलिस इन देयर हैंड्स, दे हैव एवरीथिंग इन देयर हैंड्स, तो उन्हें कोई नहीं पूछेगा. उस वजह से जो टेररिज्म फैलना शुरू हुआ, इराक पुरसकून इलाका था, आज इराक में टेररिज्म फैल गया, ISIS पैदा हो गई. लिबिया पुरसकून इलाका था, वहां पे टेररिज्म फैल गई. इजिप्ट पुरसकून इलाका था, वहां पे टेररिज्म फैला दी इन्होंने जाके. पैलेस्टाइन पुरसकून इलाका था, वहां पे टेररिज्म फैली हुई है. जहां पे ये लोग गए हैं वेस्टेड इंटरेस्ट की वजह से गए. अफगानिस्तान पे क्यों अटैक किया था? कोई प्रूफ था कि अफगानिस्तान में जो है वो अफगानिस्तान ने अटैक किया? 9/11 वाज देयर एनी प्रूफ? नो. किस लिए गए हैं वहां पे? अफगानिस्तान एक ऐसा ब्लॉक है, सेंट्रल एशिया की तरफ जाता है. अफगानिस्तान से रूट सेंट्रल एशिया को जाता है. अफगानिस्तान के थ्रू दे कैन कीप अ चेक ऑन पाकिस्तान, दे कैन कीप अ चेक ऑन चाइना थ्रू अफगानिस्तान, एंड दे कैन हैव एक्सेस टू सेंट्रल एशिया. ये सारे वेस्टेड इंटरेस्ट हैं. उसके लिए एक ड्रामा रचाया जाता है कि वहां पे टेररिज्म हो रहा है, ये हो रहा है. तो वहां पे तो टेररिज्म फिर होगी, लोग तो वहां के बर्दाश्त नहीं करेंगे, टेररिस्ट तो वहां पे पैदा होंगे. तो टेररिज्म फैलने की भी बहुत बड़ी वजह ये करप्ट इंडिविजुअल्स ही हैं, अकॉर्डिंग टू ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल. और ट्रंप ने रिसेंटली जो बयान दिया, आपको पता है ट्रंप का मैंने क्लिप सुना है, उसने कहा कि वी शुडंट हैव गॉन टू अफगानिस्तान इराक, हमें नहीं जाना चाहिए था, हमने क्यों वहां पर जाके इन्वॉल्वमेंट की? वी हैव क्रिएटेड अ मेस ओवर देयर, हमने वहां पर मेस मचा दिया. सीधी सी बात है, ऑनेस्ट बात है, और यही बात है. तो करप्शन और करप्शन की वजह से टेररिज्म बहुत फैलता जा रहा है, दुनिया का बड़ा मसला फैला हुआ है, बना हुआ है. नेक्स्ट फील्ड दैट इज अफेक्टेड बिकॉज ऑफ करप्शन इज एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन. ग्लोबल वार्मिंग आपको पता है इस वक्त कितना बड़ा मसला बना हुआ है दुनिया का. लोग कहते हैं कि इफ गॉड इज सो मर्सीफुल व्हाई इज ह्यूमैनिटी सफरिंग, ह्यूमैनिटी इतना सफर क्यों कर रही है अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला इज सो मर्सीफुल. देखिए बात यह कि ह्यूमैनिटी सफ़र किसकी वजह से कर रही है? अल्लाह की वजह से कर रही है कि ह्यूमैनिटी अपने एक्शंस की वजह से सफ़र कर रही है? ग्लोबल वार्मिंग पे एक समिट हुआ था यूएन का, क्योटो प्रोटोकॉल के नाम से, आपको है नॉलेज इसका? क्योटो प्रोटोकॉल, इट वाज अ समिट ऑफ यूनाइटेड नेशंस, सारी कंट्रीज ने उस पर साइन किए थे. क्योटो प्रोटोकॉल क्या था कि आपने CFC गैसेज और ग्लोबल वार्मिंग की जो गैसेज हैं उनको कंट्रोल करना है, उनकी एमिशंस को किस तरह कंट्रोल करना है. कार्बन डाइऑक्साइड एक बहुत एग्जैक्टली ये स्मॉग की ये वजह थी. बिल्कुल, कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना वो ग्रीन हाउस गैस है. ग्रीन हाउस गैसेस वो होती हैं जो ग्लोबल वार्मिंग कॉज करती हैं, जो एटमॉस्फेयर में जाके ट्रैप हो जाती हैं और एटमॉस्फेयर गर्म हो जाता है बहुत ज़्यादा. जाहिर है जब एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ेगा तो सीज विल एक्सपैंड. जब सीज एक्सपैंड करेंगे, क्योंकि सीज एक्सपैंड क्यों करेंगे? बिकॉज ऑफ दे आर बींग वार्म्ड. सन की हीट बढ़ जाएगी, एटमॉस्फेयर की हीट. सीज जब एक्सपैंड करते हैं तो आपको पता है कि सी एक इंच भी एक्सपैंड कर जाए या एक सेंटीमीटर भी एक्सपैंड कर जाए तो क्या होगा? ज़रा थोड़ा सा देखें कि उसका एरिया कितना ज़्यादा है. वो एक सेंटीमीटर भी एक्सपैंड कर जाएगा सुनामी आ जाएगा. ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से. ग्लेशियर्स जो है वो टेक्टोनिक प्लेट्स को जो है वो जगह पर रखे हुए हैं. ग्लेशियर्स जब मेल्ट होंगे टेक्टोनिक प्लेट्स हिलेंगे, एज अ रिजल्ट क्या होगा? जलजला आएगा, अर्थक्वेक्स आएंगे, सुनामी आएगा. वेदर कितना एक्सट्रीम होता जा रहा है, हरिकेन्स कितने ज़्यादा कॉमन हुए जा रहे हैं, क्या वजह है? ग्लोबल वार्मिंग. तो ग्लोबल वार्मिंग एक बहुत बड़ा इशू है. दो कंट्रीज ने साइन नहीं किए क्योटो प्रोटोकॉल पे, गूगल पे जाके सर्च कर लें कौन है वो दो कंट्रीज, चाइना और USA. दीज आर द बिगेस्ट कल्प्रिट्स टुडे जिन्होंने क्योटो प्रोटोकॉल पे साइन नहीं किए. और सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस एमिशन इन कंट्रीज से आती है, चाइना और USA से. अब मुझे बताएं, अकॉर्डिंग टू अ सर्वे, ये सर्वे है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का और ये 2005 का सर्वे है, बहुत पुराना. अमेरिका और UK दो कंट्रीज़ हैं दुनिया की, दुनिया में 200 से ऊपर कंट्रीज़ हैं. अमेरिका और UK दुनिया की 52% रिसोर्सेज यूज़ करते हैं. सिर्फ दो कंट्रीज़ दुनिया की कितनी रिसोर्सेज यूज़ करते हैं? 52%. रिसोर्सेज से मुराद है मिनरल्स, क्रॉप्स और ये सारी चीज़ें, ऑयल एंड गैस. पूरी मोनोपोली अमेरिका की इस वक्त जमी हुई है ऑयल एंड गैस सेक्टर पे, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री पे, क्रॉप्स पे. ये सारे जो भी हम डब्बों का खाना खाते हैं कहाँ से आ रहे हैं? अमेरिका और UK. तो इन्होंने रिसोर्सेज पे कब्जा किया है 52%. अब चूंकि इनके हाथ में रिसोर्सेज हैं तो दे कैन मैनिपुलेट थिंग्स. ये है हमारी मॉडर्न सिविलाइजेशन. और इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हैं वो हम इंशाल्लाह देखते हैं. लेकिन ये ग्लोबल वार्मिंग का आप समझ लें, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, कि लेट से एक मैंने कंपनी बनानी है, एक मैंने कंपनी जहाँ पर बनानी है वहाँ पर फॉरेस्ट है बहुत ज़्यादा. मैं कहता हूँ फॉरेस्ट को काट दो और मेरी कंपनी यहाँ पर खोल दो, लेकिन वहाँ पे एनवायरमेंटल एजेंसीज आ जाएंगी और कहेंगी नहीं आप यहाँ पे नहीं बना सकते. तो इफ आई एम अ करप्ट इंडिविजुअल, मैं क्या करूँगा? जेब से चेक निकालूंगा, उन्हें कहूँगा ये आपका हिस्सा है और बस, देयर विल बी इंडस्ट्री.
और जब इंडस्ट्री होगी लेकिन उसका अफेक्ट क्या हुआ, उसका अफेक्ट एनवायरनमेंट को हुआ, इकोसिस्टम कितना डिस्टर्ब हुआ है इन इंडस्ट्रीज़ की वजह से, कितनी ज़्यादा जो फिशेस हैं, कितनी ज़्यादा जो सी क्रिएचर्स थे दे आर डाइंग, और जितने भी ये हमारी स्पीशीज़ थी एंडेंजर्ड स्पीशीज़ वो बिल्कुल ख़त्म हो रही हैं। तो वजह क्या है? वजह अल्लाह सुब्हानहू व तआला है या वजह कौन है? वजह इंसान है। किसने इंडस्ट्रीज़ बनाई, किसने एमिशन्स की कार्बन डाइऑक्साइड की, इंसानों ने की, कौन साइन नहीं कर रहा क्योटो प्रोटोकॉल पे, अमेरिका और चाइना साइन नहीं कर रहे, तो ये एक बहुत बड़ा मसला इस वक्त दुनिया का बना हुआ है। एजुकेशन सेक्टर बड़ा मुतासिर है अकॉर्डिंग टू ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, इस वक्त दुनिया में एजुकेशन सेक्टर कैसे मुतासिर हुआ है करप्शन से, क्या ख्याल है आपका? पहली चीज़ तो ये कि एजुकेशन को उतना बजट नहीं मिलता जितना मिलना चाहिए। अब डिफेंस को बहुत ज़्यादा बजट जाता है पाकिस्तान में, इंडिया में भी, जो बजट जाता भी है वो बजट जाता है डायरेक्टर्स की अपनी जेब में, और थोड़ा बहुत बजट वो लगा देते हैं यूनिवर्सिटीज़ में और उनको ग्रूम करने के लिए, मशीनरी लाने के लिए, R&D करने के लिए। दूसरी करप्शन एजुकेशन सेक्टर के हवाले से ये है कि डिस्पैरिटी इन द एजुकेशन सिस्टम, जिसके पास पैसा है वो अच्छा पढ़ सकता है, जिसके पास पैसा नहीं है उसके लिए पढ़ना अच्छा बहुत मुश्किल है। बीकन हाउस में अगर आप पढ़ाना चाहते हैं अपने बच्चे को तो वहाँ की फ़ीस है 35,000 पर मंथ, मैं टीचर हूँ, 32,000-35,000 पर मंथ वहाँ की फ़ीस है। LGS में अगर आपने डालना है अपने बच्चे को तो वहाँ की फ़ीस है 28,000 पर मंथ, अगर वो लेवल्स आपने अपने बच्चे को करवाना है, अगर मेरे स्कूल में करवाना है वहाँ पे 22,000 पर मंथ है। बहरहाल ये है कंडीशन इस वक्त एजुकेशन सेक्टर की कि फ़ीसें बढ़ी जा रही हैं, इंक्रीमेंट भी लगे जा रहे हैं, और वहाँ पर सिखाया उन्हें क्या जाता है? वहाँ पर सिखाया उन्हें कुछ भी नहीं जाता सिवाय इमोरल वैल्यूज़ की, सीधी सी बात है। वहाँ पर वो किस लिए जाते हैं आप सबको पता है, यूनिवर्सिटीज़ डेटिंग हब्स बने हुए, इंस्टीट्यूट्स डेटिंग हब्स बने हुए, R&D वहाँ पे बहुत कम हो रही है। तो एजुकेशन सेक्टर बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ हुआ है इस वक्त करप्शन की वजह से। ये बेसिकली थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ की बात हो रही है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज़ में भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ हुआ है एजुकेशन सेक्टर। ये है इस वक्त एक ओवरव्यू दुनिया का कि दुनिया में इस वक्त क्या हो रहा है। अच्छा, ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि जो हमारे मॉडर्न ईथोस हैं, जो हमें एथिक्स दिए गए हैं, जो हमें पिलर्स दिए गए हैं मॉडर्न सिविलाइजेशन के, एक तरफ इस्लामिक सिविलाइजेशन के पिलर्स हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिए थे पूरी दुनिया को, एक तरफ है ये जो हमारे मॉडर्न अकाबिर हैं, कार्ल मैक्स वगैरह हो गए, क्या नाम है उसका, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वाला, डार्विन हो गया, हर्बर्ट स्पेंसर हो गए, ये सारे अकाबिर हैं, मैक्स वेबर हो गए, ये सारे अकाबिर हैं मॉडर्न वेस्टर्न सिविलाइजेशन के। इनकी थ्योरीज़ पढ़ के अंदाज़ा ये होता है कि मॉडर्न सिविलाइजेशन के पीछे कुछ एक सोच है, वो सोच क्या है, वो इन चीज़ों पे मबनी है, इन पिलर्स पे मबनी है। सर्वाइवल ऑफ़ द फिटेस्ट एक बहुत बड़ा पिलर है मॉडर्न वेस्टर्न सिविलाइजेशन का। सर्वाइवल ऑफ़ द फिटेस्ट क्या है कि इंसान जानवरों की तरह है, दुनिया जंगल की तरह है। अब जो फिट है, शेर है, जो चीता है, जो शिकरा है, कहते हैं ना तू बड़ा चीता है, तू बड़ा शेर है, तू बड़ा शिकरा है, ये सारी बातें वहीं से आई हैं, उस आइडियोलॉजी से आई हैं। क्या मतलब है शेर होने का? शेर होने का ये मतलब है कि जो दो नंबर बंदा है, जो धोखा देना सीखता है, जो झूठ बोलना अच्छा सीख गया, जो डिप्लोमेसी करता है, वो सक्सेसफुल है इस जंगल में, वो ठीक है। लेकिन बेचारा खरगोश जिसके पास कुछ पावर नहीं है, उसको शेर भी खा जाएगा, उसको भेड़िया भी खा जाएगा। अब यही हो रहा है आज की दुनिया में कि अगर आप बड़े शरीफ इंसान हैं, आप सच बोलते हैं, आप अच्छाई करते हैं किसी के साथ, तो लोग आपका फ़ायदा उठाते हैं बजाय कि आपको एम्पावर करने के लिए। ऐसे ही होता है, यूनिवर्सिटीज़ का माहौल देख लें, कॉलेजेस का देख लें। ये आइडियोलॉजी दिन एक दिन में नहीं आई, ये बड़े अरसे से हम पे इम्पोज की जा रही है उनके सिविलाइजेशन के थ्रू, उनके मीडिया के थ्रू, उनके कल्चर के थ्रू, उनकी मूवीज़ के थ्रू, ड्रामा सीरीज, TV सीरियल्स के थ्रू। क्यों? ये उनका एक पिलर है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। दे वॉन्ट यू टू थिंक इफ़ यू वॉन्ट टू सर्वाइव यू नीड टू हैव सम स्किल्स। अगर वो स्किल्स आप में नहीं है तो आपको रोंद देंगे लोग, जिस तरह से ये रोंद रहा है इसको, आपको लोग रोंद के रख देंगे अगर आपके पास वो स्किल्स नहीं है। और वो स्किल्स क्या हैं? डिप्लोमेसी, झूठ बोलना, धोखा देना सीखना, और बड़े प्यार से ऑर्गेनाइज तरीके से धोखा देना, ऑर्गेनाइज करप्शन करना ताकि पता भी ना लगे, और मुनाफ़कत ऐसी करना कि लोग वाह वाह करें कि ये बंदा तो बड़ा कमाल का बंदा है, मुनाफ़कत भी कर गया और पता भी नहीं लगने दिया इसने। ये है वो सारा कॉन्सेप्ट सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का। माइट इज़ राइट, ये एक पिलर है। पावर अगर आपके पास है तो सब कुछ है, पैसा अगर आपके पास है तो सब कुछ है। अदरवाइज अगर पैसा है तो आप ठीक हैं, आप सच्चे हैं, अगर गरीब आदमी है तो गरीब झूठा है, चाहे वो जो मर्जी बात करे। सो माइट इज़ राइट। इस्लाम इसके टोटली ऑपोजिट क्या कहता है, पहले के ऑपोजिट क्या कहता है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के ऑपोजिट।
اسلام تو کہتا ہے غریب کو امپاور کرو، ویک کا ہاتھ بٹاؤ، اس کا فائدہ نہ اٹھاؤ، اس کو روندو نہ اپنے پاؤں تلے، اس کو امپاور کرو، امپاور کر کے اس کی پرسنالٹی کو ابھارو، اس کو سیلف ایکچولائزیشن کرواؤ. مائٹ از رائٹ کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام کہتا ہے تقوی از رائٹ، مائٹ از ناٹ رائٹ. پاور کوئی چیز نہیں ہے، دولت کوئی چیز نہیں ہے. چیز کیا ہے کہ انسان کا دل کیسا ہے، انسان کی روح کیسی ہے، انسان کا تقوی کتنا ہے. مٹیریلزم کتنا بڑا پلر ہے ویسٹرن سولیزیشن کا، ان کی ساری موویز اس چیز کی گواہی دیتی ہیں. کوئی ایک مووی میں مجھے بتائیں کہ ہیرو گاڈ کے پاس گیا، اس نے جا کے دعا کی ہو. گاڈ لیس سولیزیشن ہے یقین کریں ویسٹرن سولیزیشن. گاڈ کا تعلق ہی نہیں ہے اس سولیزیشن سے، دور دور تک تعلق نہیں ملتا. مٹیریلزم کیا ہے، میں آپ کو دو باتوں سے سمجھاتا ہوں. کہ دیکھیں، انسان ہے مائنڈ باڈی اینڈ سول. اب مائنڈ اور باڈی کو تو تسلیم کر لیا ویسٹرن سولیزیشن نے، مائنڈ پہ بڑا کام کیا ہے ویسٹرن سولیزیشن نے. سائیکالوجسٹ نے اتنا کام کیا ہے مائنڈ پہ، اور ہمیں سراہنا چاہیے انہیں، بڑا زبردست کام ہے ان کا مائنڈ کے اوپر. ان کے موٹیویشنل اسپیکرز بڑے زبردست ہیں. باڈی پہ کتنا کام کیا ویسٹرن سولیزیشن نے، اسٹیرائڈز نکالے، جم نکالا، کتنی ایکٹیویٹیز نکالیں، کلوتھس کتنے اچھے اچھے نکالے، برانڈز نکالے، بڑا کام کیا ہے. واٹ اباؤٹ سول؟ سول میں کوئی کام ہے ویسٹرن سولیزیشن کا؟ اصل چیز ہی کیا ہے؟ انسان پورا کا پورا سول ہے. سول سے ہی مائنڈ بنتا ہے، سول سے ہی باڈی بنتی ہے انسان کی. اب سول پہ ان کا کام نہیں ہے. کیوں کام نہیں ہے؟ کیونکہ سول کا سائنٹیفک پروف نہیں ہے. اور ویسٹرن سولیزیشن چونکہ مٹیریلزم اس کا پلر ہے، مٹیریلزم کہتی ہے کہ جب تک ہم آنکھوں سے نہیں دیکھ لیں گے، ہم کسی چیز پہ یقین نہیں کریں گے. آخرت کا کوئی سائنٹیفک پروف ہے؟ جنت کا ہے، دوزخ کا ہے، جنات کا ہے؟ نہیں. دے آر ریجیکٹڈ ان ویسٹرن سولیزیشن. اچھا، روح کا کوئی سائنٹیفک پروف ہے؟ نہیں. لیکن باڈی کا ہے، نظر آ رہی ہے، یس باڈی کا ہے. تو باڈی پہ کام کرو. روح پہ کام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ روح ہے ہی نہیں، ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. ایموشنز ہیں ہی نہیں. ایموشنز دیز آر جسٹ ربش تھنگز. بہرحال، مٹیریلزم کہ پیپل آر اونلی ٹاکنگ اباؤٹ مٹیریلزم، مٹیریلسٹک ویلیوز بن گئی، مٹیریلسٹک سوچ بن گئی ہے. اور یہ ہم نے ایسے سرات کی ہے یہ چیز، اتنے کلینڈسٹائن طریقے سے، اتنے چھپے طریقے سے کہ ہمیں اندازہ تک نہیں ہوتا. آپ یقین کریں، ہم لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں لیکن پھر بھی ہماری سوچ مٹیریلسٹک ہوتی ہے. وی آر آلویز تھنکنگ اباؤٹ منی، وی آر آلویز تھنکنگ اباؤٹ جاب، جو کہ ٹھیک ہے، بٹ ہم نے انہیں گولز بنا لیا. نیسیسٹی کی بجائے گولز بن گئے ہیں ہمارے، کہ دنیا میں ہم نے ترقی کرنی ہے، یہ ہمارا گول ہے. آخرت کے بارے میں غافل ہیں، آخرت پہ کوئی ہم نے جو ہے نا توجہ نہیں دلانی. آپ ینگسٹرز میں بیٹھیں، ان کی محفلوں کا مرکز کیا باتیں ہوتی ہیں؟ وومین یا تو لڑکیوں کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، کمنٹس پاس کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یا گیجٹس، یا موٹر کارز، یا F1 ریسنگ کارز وغیرہ وغیرہ. کوئی نہ کوئی مٹیریلزم بھائی، یار فلانے کی جاب لگ گئی، وہ اتنا سکسیزفل ہو رہا ہے، اس کو یہاں اسکالرشپ مل گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. کسی بھی محفل کا مرکز نہ تو اللہ ہوگا، نہ کوئی کریکٹر بلڈنگ کی بات ہوگی. کہ یار چلو اللہ کی بات نہ کرو، کریکٹر بلڈنگ کی بات تو کر لو نا، کہ فلانے سکلز ہونے چاہیے انسان میں، سیلف ڈیولپمنٹ کرنی چاہیے ہم سب کو، ہمیں یہ چیزیں سیکھنی چاہیے. لیکن یہ مرکز ہی نہیں. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ میڈیا میں دکھایا جاتا ہے کہ جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا، دے آر لوزرز. جو دین کی بات کرتا ہے، جو مورل ویلیوز کی بات کرتا ہے، وہ لوزر انسان ہے، اس کا مذاق بنایا جاتا ہے. ایسے ہی ہے. آپ ذرا یہ کریکٹر بلڈنگ کی بات کر کے دیکھیں اپنی کلاس میں، آپ کا نام کیا ڈل جائے گا؟ مولوی صاحب. کہ مولوی صاحب بڑی باتیں کرتے ہیں تو آئیں مولوی صاحب سے مشورہ لیتے ہیں، تو مذاق اڑایا جا رہا ہے. ایسے نہیں تھا 50 سال پہلے، 30 سال پہلے ایسے نہیں تھا. 30 سال پہلے پی ٹی وی کے ڈراماز دیکھ لیں آپ، پی ٹی وی کے جو ہے ٹاک شوز دیکھ لیں، ان کی تھیم کیا ہوتی تھی؟ مورل ویلیوز. آج کیا تھیم ہے پی ٹی وی کے ڈراماز کی؟ مٹیریلزم اور یہ گلیمر اور یہ ساری چیزیں. تو یہ سوچنے کی باتیں کہ ہم اس وقت کہاں جا رہے ہیں، ورلڈ اس وقت کہاں جا رہا ہے. جن چیزوں کو ویسٹ نے تباہ کر دیا، ہم ایگزیکٹلی انہیں چیزوں کو فالو کر رہے ہیں، ہم وہی ویلیوز اڈاپٹ کر رہے ہیں. تو مٹیریلزم ایک بہت بڑا پلر ہے. کٹ تھروٹ کمپٹیشن بہت بڑا پلر ہے اکنامک پوائنٹ آف ویو سے. کٹ تھروٹ کمپٹیشن کا مطلب اگر اردو میں دیکھیں، گلا کاٹ کمپٹیشن. اب یہ کس طرح کا نام ہے کہ آپ دوسرے کا گلا کاٹ دو اور آپ اتنا کمپیٹ کرو، اتنا کمپیٹ کرو کہ آپ بس مر جاؤ، صرف دنیا کے پیچھے لگ لگ کے، کٹ تھروٹ کمپٹیشن میں لگ لگ کے اپنا سب کچھ سیکریفائس کر دو. اور ان کی موویز بالکل ان پہ بنی ہوئی ہیں. پرسوٹ آف ہیپینس ایک مووی ہے، ویسے تو اچھی مووی ہے، اس کی تھیم اچھی ہے، لیکن اس میں جو کٹ تھروٹ کمپٹیشن انہوں نے دکھایا، آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ بندہ اپنی راتیں برباد کر دیتا ہے صرف کس لیے؟ دنیا کے لیے، ایک امپائر کھڑا کرنے کے لیے. اور وہ بڑا سکسیزفل بندہ انہوں نے دکھایا. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ سکسیس از آل اباؤٹ منی. واٹ اباؤٹ اے سکسیزفل ہسبینڈ؟
What about a successful father, successful family man? What about a successful Muslim? What about a successful charity person? ये सारी चीज़ें भी तो है ना, मादा परस्ती के साथ साथ इस्लाम तो बैलेंस की बात करता है कि मादा परस्ती भी है बट रूह का क्या बना? नमाज आप नहीं पढ़ रहे, चैरिटी आप नहीं कर रहे, अल्लाह की बात आप नहीं मान रहे, सो यू आर एन इनकम्प्लीट ह्यूमन बीइंग। इंडिविजुअलिज्म वहाँ पे एक बहुत बड़ा पिलर है। इंडिविजुअलिज्म क्या है? देखें, वेस्ट के जो एथिक्स हैं इसके बारे में मैंने बुक्स पढ़ी हुई हैं, इसलिए आपसे जिक्र कर रहा हूँ। वेस्टर्न एथिक्स बड़े अच्छे हैं, इसमें कोई इनकार की बात नहीं। एथिक्स से मुराद है उनकी वैल्यूज़, उनकी वैल्यूज़ बहुत अच्छी हैं, तभी वो तरक्की कर गए। यूके में आप देखें पुलिस कितनी अच्छी है, फॉरन केस को सॉल्व करती है, क्यों? ऑनेस्ट, इंटेग्रिटी, ऑनेस्टी, पंक्चुअलिटी, ये सारी उनकी वैल्यूज़ हैं एंड दे हैव सक्सीडेड। जापान में वैल्यूज़ बहुत स्ट्रांग है, चाइना में वैल्यूज़ स्ट्रांग है, अमेरिका में ठीक है, लेकिन किसी हद तक पाकिस्तान से बेहतर मैं कहूँगा, डिसिप्लिन के हवाले से, लॉज के हवाले से स्ट्रांग है, लेकिन उनके एथिकल सिस्टम इंडिविजुअलिज्म पे बेस्ड है। इंडिविजुअलिज्म पे वो इस तरह बेस्ड है कि उनके एथिक्स फैमिली से बाहर नहीं जाते। फैमिली से बाहर कैसे नहीं जाते? मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ इस्लामिक एथिकल सिस्टम की। इस्लाम ने क्या कहा कि तुम तब तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक तुम अपने भाई के बारे में भी वैसे सोचो जैसे तुम अपने बारे में सोचते हो। ये है अल्ट्रुइज्म कि आउट ऑफ द वे जाके सेक्रीफाइस करना। इस्लाम ने कहा कि तुम में से तब तक कोई भी अल्लाह और उसके रसूल पे ईमान नहीं लाएगा, आखिरत पे ईमान नहीं लाएगा जब तक उसका नेबर उससे खुश नहीं होगा। एक बार जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, अल्लाह के नबी ने कहा कि जिब्रील केप्ट इंसिस्टिंग अबाउट द राइट्स ऑफ नेबर, केप्ट इंसिस्टिंग, हत्ता कि मुझे डर लग गया कि कहीं इनहेरिटेंस में शेयर ना दे दें नेबर्स को। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम खाना खाते हो और तुम्हारा नेबर भूखा सोता है तो फिर तुमसे पूछा जाएगा। अब ये क्या वैल्यूज़ हैं? ये अल्ट्रुइस्टिक वैल्यूज़ हैं और ये फ़र्ज करार दिया इस्लाम ने, ये ऑप्शनल चीज़ें नहीं हैं। वेस्ट में ये चीज़ें ऑप्शनल हैं बल्कि ऑप्शनल के दायरे से भी बाहर हैं। वो अपनी फैमिली के हवाले से बहुत सेट है, वैल्यू सिस्टम इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, लेकिन आउट ऑफ द वे जाके हेल्प करना, ये वेस्ट में बहुत कम एग्जांपल्स मिलती हैं। इस्लामिक सिविलाइजेशन में आउट ऑफ द वे जाके हेल्प करना विदाउट एनी बेनिफिट व्हाटसोएवर, ये आपको इस्लामिक किरदार ही बता सकता है कि आउट ऑफ द वे जाके हेल्प कैसे करनी। वेस्ट में, चाइना में, टोक्यो में उन्होंने बड़ी तरक्की कर लिया, लेकिन वहां पे ऐसे किरदार पैदा नहीं किए जो आउट ऑफ द वे जाके हेल्प करें। आउट ऑफ द वे जाके हेल्प करना क्या होता है? जिसमें आपका कोई पर्सनल बेनिफिट इन्वॉल्व ना हो, जिसमें आपको सेक्रीफाइस करनी पड़े, नींद हराम करनी पड़े आउट ऑफ द वे जाके। तो उनका जो सिस्टम है डैट इज़ इंडिविजुअलिस्टिक, और ये मैं नहीं कह रहा, सोशोलॉजिस्ट कहते हैं उनके, कि इंडिविजुअलिज्म पे वो बेस्ड है। कैपिटलिज्म वहाँ की इकोनॉमिक फिलोसफी है। एक कैपिटलिज्म क्या है कि होर्डिंग ऑफ वेल्थ, वन कैन हैव एनी मच वेल्थ एज ही और शी वॉन्ट्स, आप जितने मर्जी एम्पायर्स खड़े कर दो, यू आर नॉट एंटाइटल्ड कि आप जो है वो ज़कात दो, चैरिटी करो, बस यू कैन हैव एज मच एम्पायर एज यू वॉन्ट। इसकी वजह से क्या अफेक्ट हुआ है? पूरी दुनिया की इकोनॉमी किस तरह से हिल गई है? आप देखें चाइना की हम एग्जांपल देते हैं कि चाइना जो है बड़ी ज़बरदस्त इकोनॉमी है चाइना की। इस वक्त दुनिया में हाईएस्ट पॉवर्टी रेट कहाँ का है? चाइना का। नंबर टू पे पॉवर्टी रेट इस वक्त दुनिया में कहाँ पर है? इंडिया में। अब मुझे बताएं कौन सी इकोनॉमिक प्रोग्रेस है। इकोनॉमिक प्रोग्रेस की जब हम बात करते हैं तो विल ड्यूरेंट का मैं आपको कोट सुनाता हूँ। विल ड्यूरेंट एक अमेरिकन फिलोसोफर है। ये चीज़ें देखें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि जो वर्कशॉप मैंने डिज़ाइन की है ना, ये इस पर्सपेक्टिव से डिज़ाइन की है कि आप लोग किसी को कन्विंस कर सकें कि आज इस्लाम उतना ही एप्लीकेबल है जितना 1400 साल पहले एप्लीकेबल था, और आज भी हमें किसकी ज़रूरत है? प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आज भी हमें किसकी ज़रूरत है? कुरान की। क्योंकि बेड़ा गर्क कर दिया सेकुलरिज्म ने दुनिया का, लिबरलिज्म ने दुनिया का तमाशा बना दिया। विल ड्यूरेंट क्या कहते हैं, अमेरिकन फिलोसोफर है और पार्लियामेंट में जो है ना अपनी थ्योरीज पेश करता है, और वो उन थ्योरीज पे अमल करते हुए स्ट्रेटजीज बनाते हैं पार्लियामेंटेरियंस जो है। विल ड्यूरेंट सिविलाइजेशंस के बारे में कहता है कि सिविलाइजेशन इज सोशल ऑर्डर प्रोमोटिंग कल्चरल क्रिएशन। कहता है फोर एलिमेंट्स कॉन्स्टिट्यूटेड, गौर से सुने, सिविलाइजेशन इज सोशल ऑर्डर प्रोमोटिंग कल्चरल क्रिएशन। चार एलिमेंट्स इसको बनाते हैं सिविलाइजेशन को, चार एलिमेंट्स। नंबर वन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, नंबर टू इकोनॉमिक प्रोविजन, नंबर थ्री मॉरल ट्रेडिशंस, एंड नंबर फोर परसूट ऑफ नॉलेज एंड आर्ट्स। लेकिन वो कहता है ऑल ऑफ दीज फोर एलिमेंट्स आर ड्रिवन बाय दिस वन फैक्टर दैट इज मेंटल सिक्योरिटी। क्योंकि जब तक इंसान को मेंटल सिक्योरिटी नहीं है,
ना वो पॉलिटिकली आगे जा सकता है, ना वो इकोनॉमिकली आगे जा सकता है, ना वो मॉरल ट्रेडिशंस में आगे जा सकता है, ना वो नॉलेज और आर्ट्स में. अब इस क्राइटेरिया पे, जो कि माना जाना क्राइटेरिया सिविलाइजेशंस का, अगर हम आज देखें पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या है. पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब ये है कि आपकी जो फिलॉसफीज हैं, आपकी जो पॉलिसीज हैं, उससे लोग कितने अलाइंड हैं आपके साथ. पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का ये मतलब नहीं है कि व्हाइट हाउस बड़ा खूबसूरत है और वहाँ पे बड़े पेंट कोट में लोग बैठे होते हैं और पार्लियामेंटेरियंस उनके बड़े अमीर लोग हैं और बड़े अच्छे अच्छे लॉज बनाते हैं. नहीं, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन जो विल ड्यूरेंट डिफाइन करता है वो ये है कि इट इज़ हाउ मच यू एंड योर पीपल आर ऑन द सेम पेज. और अमेरिका में बड़ी रेवोल्यूशंस चलती हैं, यूरोप में बहुत ज़्यादा रेबेलियंस चल रहे हैं इस वक्त, गवर्नमेंट के खिलाफ रेवोल्यूशंस चल रही हैं यूरोप में. किस लिए? देयर पीपल आर नॉट ऑन द सेम पेज विद द पॉलिटिशियन. उन पे ऐसे ऐसे टैक्स सिस्टम लगाए जाते हैं, उनको पता ही कुछ नहीं होता. गवर्नमेंट ने उन्हें बेवकूफ़ बनाया हुआ है. किस तरह से? मीडिया के थ्रू. सुबह से रात तक उन्हें गधा बनाया हुआ है कि सुबह से रात काम करेंगे, रात को आके शोज देखेंगे, टीवी पे टीवी सीरीज देखेंगे, फ्रेंड सीरीज देखेंगे, रात को सो जाएंगे और कभी सवाल ही नहीं करेंगे, क्वेश्चन ही नहीं करेंगे. और वहाँ पे अमीर अमीर होता जा रहा है, गरीब गरीब होता जा रहा है. फोर हॉर्समैन एक डॉक्यूमेंट्री है, ये डॉक्यूमेंट्री आप देखें, जो बातें मैं कर रहा हूँ उसमें आपको इसका प्रूफ मिलेगा. और ये डॉक्यूमेंट्री गोरो ने बनाई है, फोर हॉर्समैन. द इज़राइल लॉबी एक आप बुक पढ़ें, अमेरिकन पार्लियामेंटेरियंस ने लिखी है द इज़राइल लॉबी. उसमें आपको जाके बातें पता लगेंगी कि इस वक्त क्या गेम चल रही है अमेरिका में. इस वक्त वेस्टर्न सिविलाइजेशन इंसानियत के साथ तमाशा क्या कर रही है और ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो बन रहा है इसके पीछे क्या मोटिवेशन है और हमारे साथ गेम क्या हो रही है. इंसान दंग रह जाता है. इसी तरह एक और डॉक्यूमेंट्री फूड इंक इनकॉर्पोरेशन INC, फूड इनकॉर्पोरेशन आप जाके देखें, आप दंग रह जाएंगे कि हमें खिला क्या रहे हैं और वो हमें डम बना रहे हैं. लिटरली इंसान को ऐसी खुराक खिला रहे हैं डब्बों की कि वो हार्मोन्स ही इंसान में पैदा नहीं होते जो जहनी नशोनुमा के लिए अच्छे हैं. तो डम जनरेशन पैदा होनी है. उस जनरेशन ने कब सोचना है कि हमारे साथ क्या हो रहा है. इसीलिए ऑर्गेनिक खुराक जो है बेहतर है देसी खुराक. बहरहाल, अच्छा, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है कि आपके लोग आपके साथ कितने अलाइंड हैं, ये चीज़ हो गई. इकोनॉमिक प्रोविजन ये नहीं है कि आपका GDP कितना अच्छा है या आपका ट्रेड का जो है वो कितना अच्छा जा रहा है, ट्रेड एक्सपोर्ट इंपोर्ट कितना अच्छा है, फॉरेन एक्सचेंज कितनी अच्छी है. नहीं, इकोनॉमिक प्रोविजन वो कहता है ये है कि आपने लोगों को कितना एम्पावर किया है कि वो इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट हो जाएं. ये है इकोनॉमिक प्रोविजन, आपने उनको कितनी प्रोविजन दी है. तीसरी चीज़ मॉरल ट्रेडिशन. मॉरल ट्रेडिशन मुझे आप बताएं कि वेस्ट की इस वक्त क्या है. कोई मॉरल ट्रेडिशन का वहाँ पर तसव्वुर है? वहाँ पे डिवोर्स रेट इतना बढ़ता जा रहा है, वहाँ पे हराम की औलादें इतनी ज़्यादा हैं. उनकी मूवीज़ टीवी सीरीज़ आप देखें जिसमें एफ वर्ड सबसे ज़्यादा होते हैं उसको ऑस्कर मिल जाता है. वो एक ऑस्कर मूवी है 2006 की, डिपार्टेड, उसमें 232 बार एफ वर्ड्स हैं. कैन यू इमेजिन? और उसको ऑस्कर मिला हुआ है. जहाँ जो बुक वहाँ पे जिसमें जितनी गालियाँ, सलमान रुश्दी को अवार्ड मिला था और उसकी बुक में पता नहीं कितने एफ वर्ड्स हैं, 1000 से ज़्यादा उसने एफ वर्ड्स यूज़ किए, उसमें गालियाँ दी हुई हैं उसने उस बुक में और उसको अवार्ड मिल गया. आप बच्चे टीवी सीरीज देखते हैं, साउथ पार्क, अमेरिकन डैड, सिम्पसन्स, और ये जो है अपना एक और है फैमिली गाय, उसमें क्या कॉन्सेप्ट्स हैं, उसमें को मॉरल वैल्यूज़ नज़र आती हैं. धजियाँ उड़ाई हुई हैं उन्होंने मॉरल वैल्यूज़ की और वहाँ पे ऑस्कर दिए जा रहे हैं इन चीज़ों को. तो दिस शोज़ कि मॉरल ट्रेडिशंस में वो बिल्कुल फ्लॉप है अमेरिकन सिविलाइजेशन, वेस्टर्न सिविलाइजेशन. तभी वहाँ पे क्राइम रेट, तभी वहाँ पे ड्रग अब्यूज़, तभी वहाँ पे गन कल्चर कितना ज़्यादा है, इसकी भी हम बात करेंगे. तो इसलिए सोशली देखा जाए, होलिस्टिक प्रोग्रेस के हवाले से देखा जाए, बात हमेशा ना हमारे लिबरल तबका, सेकुलर तबका करता है इकोनॉमिक प्रोग्रेस की और मटेरियल प्रोग्रेस की. इससे हमें वो धोखा देते हैं और कहते हैं देखो वेस्ट कहाँ आगे पहुँच गया. आप कहें होलिस्टिक प्रोग्रेस की बात करें, प्रोग्रेस एज अ होल, सोशल प्रोग्रेस क्या है वेस्ट की, आप हमें सोशल प्रोग्रेस दिखाएं उनकी और स्टैटिस्टिक्स खोल के रख दें कि ये क्या है. ठीक है, पाकिस्तान में भी सोशल प्रोग्रेस इतनी नहीं है, लेकिन क्यों नहीं है? क्योंकि हम भी तो दीन से दूर चले गए ना, हम भी तो फॉलो किसको कर रहे हैं, वेस्ट को. तो यहाँ पे भी यही कुछ होना है, डिवोर्सेज यहाँ पे भी बढ़नी है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड कल्चर यहाँ पे भी बढ़ना है, इलिसिट रिलेशंस यहाँ पे भी बढ़ने हैं, फिर वो चीज़ें यहाँ पे भी आनी है. चौथी चीज़ वो कहता है परसूट ऑफ नॉलेज एंड आर्ट्स. अब आप वेस्टर्न सिविलाइजेशन को सामने रखें इस क्राइटेरिया के, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन अभी तक नहीं कर सकी वेस्टर्न सिविलाइजेशन. आपको पता है कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन में स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहा था कि जब से वेस्टर्न सिविलाइजेशन बनी है तकरीबन 2.5 centuries हो गई हैं, उसमें पीस के ईयर्स जो है ना, पीस के ईयर्स से मुराद है कि जब सिविल वॉर नहीं हुई, जब जो नेशन जो है ना वो अपने प्रेसिडेंट के साथ खड़ी है, वो तकरीबन 25-30 साल है, इससे ज़्यादा नहीं है. 250 साल में 25-30 साल जो है वो पीस के हैं.
या आपको स्टैटिस्टिक गूगल से इस तरह के स्टैटिस्टिक्स मिल जाएंगे, अभी मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। प्रूफ क्या हुआ इससे कि पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन वहां पे अभी तक वो कायम नहीं कर सके। इकोनॉमिक प्रोविजन की जब बात होती है तो चाइना में इस वक्त सबसे ज्यादा गुर्बत है, इंडिया में सेकेंड नंबर पर गुर्बत है, अमेरिका में लोग पिस रहे हैं लिटरली, वहां पे कैपिटलिज्म की वजह से अमीर अमीर हुआ जा रहा है, गरीब गरीब हुआ जा रहा है। अमेरिका में जो अच्छी इकोनॉमी, सही जो इकोनॉमी जा रही है, ऑस्ट्रेलिया की इकोनॉमी अच्छी जा रही है इकोनॉमिक प्रोविजन के हवाले से, डेनमार्क की अच्छी जा रही है, नीदरलैंड्स की बहुत अच्छी जा रही है, क्योंकि वो लोग इकोनॉमिक प्रोविजन के कायल हैं, लोगों को सोशल सिक्योरिटी सिस्टम देने के कायल हैं, वेलफेयर स्टेट्स हैं वो। और वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट किसने दिया? हज़रत उमर ने, उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट दिया। यूके थोड़ा बहुत बेहतर जा रहा है क्योंकि उसमें भी वही सारे लॉज हैं, हज़रत उमर से उन्होंने सिस्टम जो है वो इम्प्लीमेंट किया हुआ है। और मॉरल ट्रेडिशन, अच्छा इकोनॉमिक प्रोविजन की जब बात हुई वहाँ पे भी फेल हो गई वेस्टर्न सिविलाइजेशन, मॉरल ट्रेडिशंस में फेल हो गई। परस्यूट ऑफ नॉलेज और आर्ट्स में ठीक है उन्होंने तरक्की की है, अच्छी बात है की है, लेकिन इस्लामिक सिविलाइजेशन को जब आप देखें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की थी, इस्लामिक सिविलाइजेशन आपको पता है कहाँ से कहाँ फैली थी? हिजाज का इलाका है, इतना सा हिजाज, इतना सा है, अगर मैं डॉट आपको दिखाऊँ, ये मैप दिखाऊँ तो मैप में मैं आपको बताता हूँ कि हिजाज इस वक्त कहाँ पर है। हिजाज वाज बेसिकली मक्का एंड मदीना, ये देखें ये हिजाज का एरिया, ठीक है। रोमन सिविलाइजेशन, ये जो सारी रोमन सिविलाइजेशन आपको नजर आ रही है, ये एम्पायर उन्होंने कितने सालों में बनाया था? मोर देन 1000 ईयर्स, 1000 साल से ज्यादा उन्हें लगा था ये एम्पायर बनाने में। इस्लामिक सिविलाइजेशन यहां से फैलना शुरू हुई है, यहां से फैल के कहां पर गई? ऊपर इराक, हजरत अबू बकर के दौर में। इराक से कहां गई? ईरान, हज़रत उमर के दौर में। फिर कहाँ गई? सीरिया। सीरिया से नीचे कहाँ आए? इजिप्ट। पूरा नॉर्दर्न अफ्रीका फतह किया, फतह करते करते कहाँ पे पहुँच गए? स्पेन, अंदलुस, वलीद बिन अब्दुल मलिक के दौर में 712 CE में। यहाँ से पूरा अज़रबैजान, कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान फतह किया, सेंट्रल एशिया में आ गए मुसलमान। किसके दौर में? वलीद बिन अब्दुल मलिक के दौर में। यहाँ से मोहम्मद बिन कासिम कहाँ गए? अफगानिस्तान और सिंध तक पहुँच गए। इस्लामिक सिविलाइजेशन 712 CE में दुनिया की सबसे बड़ी सिविलाइजेशन बन गई। 712 CE, हम AD नहीं कहते, हम CE कहते हैं, AD क्रिश्चियन कॉन्सेप्ट है। और इस्लामिक सिविलाइजेशन शुरू कब हुई थी? खुलफाए राशिदीन कब आए थे? 632 CE में। तो कितने साल लगे इस्लामिक सिविलाइजेशन को इतना फैलने में? तकरीबन 632 टू 712 कितना बनता है? 80 ईयर्स, 80 साल में इस्लामिक सिविलाइजेशन आधी दुनिया पे काबिज़ हो गई। और रोमन सिविलाइजेशन को 1000 साल लगे थे। हिस्टोरियंस अभी तक बैफल्ड हैं, हिस्टोरियंस के कोर्ट्स आप पढ़ें वो हैरान होते हैं कि इतनी क्विकली कैसे स्प्रेड कर गई है सिविलाइजेशन, इतना क्विक स्प्रेड और इतनी क्विकली साइंटिफिक प्रोग्रेस इन लोगों ने कैसे कर ली 80 साल में मुसलमानों ने, 80-90 साल में। ऐसी ऐसी किताबें लिख छोड़ी, इब्ने सीना जैसे लोग पैदा किए, मोहम्मद ज़करिया रज़ी जैसे लोग पैदा किए, अज़हरवी जैसे लोग पैदा किए, हु आर जीनियस पीपल। और उनकी बुक्स पढ़ पढ़ के, इब्ने खलदून बहुत बड़ा सोशियोलॉजिस्ट था, उसकी बुक्स पढ़ पढ़ के आज जितने भी मॉडर्न डिसिप्लिन निकले हैं वेस्ट से, वो उनकी बुक्स पढ़ पढ़ के निकले हैं। स्पेन में ऐसी सिविलाइजेशन कायम की थी कि फ्रांस से जो किंग आया था वो देख के दंग रह गया था कि ये भी कोई दुनिया है, ये भी कोई लोग हैं जो जी रहे हैं यहाँ पे। तो बहरहाल ये सिविलाइजेशन कायम करने की वजह क्या थी? इसकी एक ही वजह थी, और वो वजह थी कि इस्लाम का जो सिस्टम है, जो रिफॉर्म्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए थे, ये है एडम स्मिथ। एडम स्मिथ का आपको पता है, फादर ऑफ कैपिटलिज्म, एडम स्मिथ का कोट है उसकी बुक में। ये एग्जैक्ट कोट अगर किसी को चाहिए मैं रेफरेंस भी दे दूंगा। एडम स्मिथ ने स्टडी किया मुस्लिम सिविलाइजेशन को, और वो कहता है कि खलीफाओं को दाद देनी पड़ती है, कैलिफ्स को। कहता है क्यों दाद देनी पड़ती है? क्योंकि उन्होंने ऐसा सोशल सिक्योरिटी सिस्टम दिया दुनिया को, अरब को, कि वहां पे लोग बिल्कुल मेंटली सिक्योर हो गए, अपनी चीज छोड़ जाते थे, कोई भी चोरी नहीं करता था, क्योंकि चोर की सजा क्या है? हाथ काटना। कोई जरूरत भी नहीं करता था चोरी करने की। ऐसा सोशल सिक्योरिटी सिस्टम दिया, रेप खत्म हो गया वहां पे, औरतों को हैरेसमेंट जो है वहां पे खत्म हो गई, लोग नजरें झुका के चलते थे, औरत वहां पे सेफ थी, लोग वहां पे सेफ थे, चोरियां वहां पे नहीं होती थी। वो कहता है कि ऐसा सोशल सिक्योरिटी सिस्टम देने की वजह से वो इतना प्रोग्रेस कर गए। मेंटल सिक्योरिटी दी उन्होंने खलीफाओं ने आके, और वो किस बेसिस पे दी? इस्लामिक अहकाम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रिफॉर्म्स लेकर आए उसकी बेसिस पे एक ऐसी सोसाइटी कायम हुई जिसकी मिसाल दुनिया में आज तक नहीं मिलती। ये एडम स्मिथ का कोट है, और एडम स्मिथ जो है ये बहुत बड़ा कैपिटलिज्म का फादर है,
और ये बड़ा दो नंबर आदमी है अगर इसके आप थ्योरीज पढ़ें, लेकिन वो भी एग्री कर रहा है, वो कहता है कि इस्लामिक खलीफाओं को जो है वो मैं दाद देता हूँ इन वजूहात की वजह से। बहरहाल ये जो मैंने आपको कोट सुनाया, इस कोट के मुताबिक देखें इस्लामिक सिविलाइजेशन, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन देता है इस्लामिक सिविलाइजेशन। हज़रत उमर को किसने चैलेंज कर दिया था खड़े होकर? एक बूढ़ी औरत ने चैलेंज कर दिया था। ये है पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, और उन्होंने एग्री भी किया था। यहाँ पे कोई इस तरह हो तो अगले दिन एजेंसी उठा लें उसे बूढ़ी औरत को कि इसने जो है नवाज शरीफ को वो है पब्लिक में डिफेम किया है। लेकिन वहाँ पे हज़रत उमर ने ज़रा भी माइंड नहीं किया, और हज़रत उमर ने कहा कि बूढ़ी औरत ठीक कह रही है, और एक बार कहते हैं कि वाह उमर से ज़्यादा तो उसकी राया को पता है, और फौरन लॉ चेंज हो गया, खड़े खड़े लॉ चेंज हो गया। कैन यू बिलीव इट कि वहाँ के आम लोग जो है वो लॉज चेंज करवा देते थे। ये है पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, और लोग इतना खुश थे, इतना खुश थे। इकोनॉमिक प्रोविजन की जब हम बात करते हैं, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में ज़कात लेने वाला कोई नहीं होता था, ज़कात देने वाले बहुत होते थे। हज़रत उमर के दौर के बारे में आता है कि कुत्ता भी भूखा नहीं सोता था। कैन यू इमेजिन कि जानवर भी भूखा नहीं सोता था, लोग तो बहुत दूर की बात है। ये होती है इकोनॉमिक प्रोविजन कि उन्होंने लोगों को माल गनीमत से वजीफ़ा लगा, बच्चे का वजीफ़ा, शीर ख्वा बच्चे का वजीफ़ा। एक बार गए किसी डेजर्ट में सर्वे करने अपने ग़ुलाम आसिम के साथ, आसिम उनके ग़ुलाम थे, वो नरेट करते हैं बहुत से वाक़ियात। तो वहाँ से गुजर रहे तो एक बच्चे की बड़ी रोने की आवाज़ आई, तो पूछते हैं कि ये क्यों रो रहा है? तो माँ ने कहा कि मेरे पास दूध पिलाने को नहीं है, कहाँ से पिलाऊँ, खुराक नहीं है सही, तो पता नहीं वो कैलिफ किस तरह का कैलिफ है, उसे एहसास ही नहीं होता हमारा। तो हज़रत उमर इतना रोए इतना रोए, और उन्हें कल ही जाके जुम्मे खुतबे में ऐलान किया कि आज से बच्चों का वजीफ़ा भी है, छोटे शीर ख्वा बच्चों का भी। यानी कि उनकी पॉलिसी इस तरह चेंज नहीं होती थी कि वेस्टेड इंटरेस्ट देखे जाएं कि अगर मैं बच्चों का वजीफ़ा लगा दूं तो कहीं मेरे बिजनेस में तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, या मेरी फेम पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, या दूसरे पार्लियामेंटेरियन शामिल हैं कि नहीं है। नहीं, इस्लाम ने एक यूनाइटेड सिस्टम दिया है। वो सिस्टम क्या है कि अगर अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक लॉ है तो लगा दो, चाहे वो एक वोट मिले चाहे वो 300 वोट मिले, इट डजेंट मैटर। जब वो किताब और सुन्नत में लिखा हुआ है तो बात खत्म हो गई। ये है इस्लाम का सिस्टम। तो हज़रत उमर ने जो इकोनॉमिक प्रोविजन दी उसकी मिसाल नहीं मिलती। मॉरल ट्रेडिशंस की जहाँ तक बात है, ऐसे ऐसे किरदार इस्लाम ने पैदा किए हैं कि इंसान सोच में पड़ जाता है कि यार ये किस तरह के लोग हैं, ये बेवकूफ़ हैं, एलियन किस्म के लोग हैं, किस तरह के लोग हैं। हज़रत अबू बकर के बारे में एक वाक़या आता है कि हर सुबह जाया करते थे फजर की नमाज के बाद कहीं, खलीफा थे, खलीफा हज़रत उमर जाया करते थे। हज़रत उमर ने एक बार उन्हें फॉलो किया अबू बकर को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। देखते हैं कि एक बुढ़िया की झोंपड़ी में गए, बुढ़िया की झोंपड़ी में गए तो देखते हैं कि वहाँ पे वो सफाई कर रहे हैं, बकरी का दूध जो है वो चो रहे हैं, और उसके बाद सफाई की, बकरी का दूध पिलाया बुढ़िया को और चले गए। अंदर हज़रत उमर गए, कहते हैं कि अम्मा ये कौन थे? अम्मा कहती हैं मुझे तो नहीं पता, मैं तो ब्लाइंड हूँ, मैं अंधी हूँ, बस ये शख्स रोज़ाना आता है, घर की सफाई करता है, मुझे बड़े प्यार से दूध पिलाता है और चला जाता है। तो हज़रत उमर रोने लग गए, और ही सेड कि वाकई अबू बकर से आगे उमर नहीं निकल सकता। अब देखें वो खलीफा थे, आउट क्या फ़ायदा क्या है उनको, किसी को नहीं पता कि वो ये कर रहे हैं। सिर्फ हज़रत उमर ने एक बार फॉलो किया तो उन्हें पता लग गया कि अच्छा ये भी करते हैं। अब इसमें कोई पॉलिटिकल मोटिव, कोई वोट लेना था बूढ़ी औरत से, या कोई इकोनॉमिक मोटिव, अब ये किस तरह का बंदा है? इस तरह के बंदे वेस्टर्न सिविलाइजेशन क्रिएट नहीं कर सकता, सॉरी टू से, चाहे उनकी वैल्यू स्ट्रांग है, चाहे उनके लॉज बड़े स्ट्रांग हैं, लेकिन इस तरह के किरदार बहुत मुश्किल हो जाता है वहाँ पे ढूंढना। ऐसे ऐसे किरदार, हज़रत उमर का किरदार आप देख लें, खालिद बिन वलीद का, अबू ज़र गफारी का, आउट ऑफ द वे जाके लोगों की वो हेल्प की कि लोग, इंसान परेशानी में पड़ जाता है कि इस तरह के लोग नहीं मिलते। तो मॉरल ट्रेडिशंस का तो मुकाबला ही नहीं है इस्लाम के हवाले से, जिस तरह की ट्रेडिशंस हमने दी हैं दुनिया को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी हैं। और चौथी जो चीज़ है, परसूट ऑफ नॉलेज एंड आर्ट्स। इस्लामिक सिविलाइजेशन ने जिस तरह ग्रो किया 80 साल में, वो बहुत मुश्किल है कि आज की कोई सिविलाइजेशन 80 ईयर्स में इतना ज़्यादा ग्रो कर जाए और आधी दुनिया पे फैल जाए। और मेंटल सिक्योरिटी किस लिए दिया? सोशल सिक्योरिटी सिस्टम की वजह से। तो विल ड्यूरेंट के कोर्ट के मुताबिक हम किसी से भी बहस कर सकते हैं कि इस्लामिक सिस्टम इज़ सुपीरियर टू ऑल अदर सिस्टम्स। समझ रहे हैं आप ये बात? ये जब भी आपकी डिबेट हो ऐसे लोगों के साथ, तो उन्हें विल ड्यूरेंट का नाम लिया करें, नोआम चॉम्स्की का नाम लिया करें। इस तरह के लोग इंटेलेक्चुअल्स हैं वेस्ट के, जिन्होंने वेस्टर्न सिविलाइजेशन को बड़ा क्रिटिसाइज़ किया। बर्ट्रांड रसल ने वेस्टर्न सिविलाइजेशन को बहुत क्रिटिसाइज़ किया, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने बड़ा क्रिटिसाइज़ किया वेस्टर्न सिविलाइजेशन को, और इस्लामिक सिविलाइजेशन को सुपीरियर करार दिया। किस वजूहत से? इनके ऑपोजिट जो चीज़ें, अब कैपिटलिज्म के ऑपोजिट क्या सिस्टम दिया इस्लाम ने? जो हमारा इकोनॉमिक सिस्टम है वो ना तो सोशलिज्म है ना वो कम्युनिज्म है। कम्युनिज्म क्या कहता है कि सबकी दौलत स्टेट हड़प कर ले और उसको जस्ट डिस्ट्रीब्यूट करे,
ये भी एक फ्लॉड सिस्टम है। ये फ्लॉड सिस्टम इसलिए कि भाई अगर कोई मेहनत करके पैसा कमाना चाहता है तो तुम्हें क्या मसला है, उसे कमाने दो, उसे इंडस्ट्रियलिस्ट बनने दो। हाँ, लेकिन वो कितनी परसेंट ज़कात देगा? 2.5% ज़कात। अब जितना वो अमीर होता जाएगा उतनी उसकी ज़कात होती जाएगी। अकॉर्डिंग टू अ सर्वे, दुनिया के 10 रिचेस्ट लोग जो हैं इस वक्त, जिनमें बिल गेट्स भी शामिल है, अगर ये 10 लोग ज़कात दें हर साल, 2.5% वेल्थ अपनी ज़कात दें, तो पूरी दुनिया के लोगों को 3 वक्त का खाना खिला सकते हैं। ये सर्वे है कि अगर ये 10 लोग ज़कात देना शुरू कर दें तो पूरी दुनिया के लोगों को 3 वक्त का खाना मैसर हो सकता है। सोच सकते हैं आप कितनी दौलत है उनके पास। लेकिन इस्लाम के सिस्टम पे आए तो बात है ना। बहरहाल, कैपिटलिज्म के बाद सेकुलरिज्म जो है वो बेसिकली है तो ये कि एक न्यूट्रल सिस्टम है, और वो आपको कहेंगे इट्स अ न्यूट्रल सिस्टम, इसका रिलीजन से कोई ताल्लुक नहीं है, ये बस ये कहता है कि गॉड लॉज हम बनाएंगे, लेकिन असल में इट्स अ गॉडलेस सिस्टम। और ये उनके रवैयों से साबित है। जितने भी सेकुलर हैं वो रिलीजन को डिग्रेड करते हैं, तो उनका रवैया तो न्यूट्रल नहीं है कि न्यूट्रल है। न्यूट्रल रवैया तो ये होता है कि आपको रिलीजियस लोगों से कोई मसला ना हो, ये न्यूट्रल है ना। उनका रवैया तो ऑपोजिट है। उनके जितने भी अकाबिर हैं वो रिलीजन को हर वक्त टीवी पे बैठ के डिग्रेड कर रहे होते हैं। आसमा जहांगीर को देख लें, उन्हें देख लें, हसन निसार साहब को, वो प्रोफेसर हूद भाई को देख लें, है वो साइंटिस्ट लेकिन क्रिटिसाइज वो किसको कर रहा होता है? रिलीजन को, जिसका उससे दूर दूर तक कोई ताल्लुक। तो उनके रवैये तो उससे ऑपोजिट बोल रहे हैं, क्या ख्याल है, ना कि न्यूट्रल बोल रहे हैं। तो बात साबित होगी कि सेकुलर इज ऑल अबाउट गॉडलेसनेस, कि गॉड को बस किसी तरह, गॉड के कॉन्सेप्ट को निकालो जिंदगियों से। तो सेकुलरिज्म चूंकि एक हमारा हिस्सा बना हुआ है जिंदगी का, जिसकी वजह से हम खुदा तरसी से, खुदा परस्ती से दूर होते जा रहे हैं, और गॉड को हम निकाल रहे हैं अपनी सोशल लाइफ से, इकोनॉमिक लाइफ से। गॉड को हमने बंद किया हुआ है मस्जिद में, और मस्जिद में लोग जाते हैं, हाजी साहब पाँच वक्त की नमाजें भी पढ़ते हैं, दाढ़ी भी रखी है, लेकिन सबसे बड़े करप्ट आदमी वो हैं, सबसे बड़े करप्ट बिजनेसमैन भी वो हैं, पैसा देने में बहुत देर करते हैं, पेमेंट देने में बहुत देर करते हैं। ये क्या है? ये यही है ना कि गॉड को उन्होंने अपनी ज़िंदगी से निकाला हुआ है। खुदा तरसी नहीं, खुदा परस्ती नहीं है, बिकॉज ऑफ दीज कॉन्सेप्ट। तो ये जो पिलर्स हैं ना मॉडर्न सिविलाइजेशन के, इन्होंने इस वक्त दुनिया का जो हशर किया हुआ है, कितनी वॉर्स लड़ी गई हैं। अमेरिका ने कितनी वॉर्स लड़ी, कोरियन वॉर, वियतनाम वॉर, वहाँ पे जाके इराक वॉर, अफगानिस्तान वॉर, कितने बच्चे मार दिए, ड्रोन अटैक्स में कितने बच्चे मारे हैं अमेरिका ने। तो ड्रोन अटैक्स जब आप करेंगे तो उसके रिजल्ट में टेररिस्ट ही पैदा होंगे ना, उसके रिजल्ट में आपके जो है वो अफेक्शनेट लोग तो नहीं पैदा होंगे। बस टेररिज्म का भी साबित हो गया कि ये वजह। ये मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया वेस्टर्न सिविलाइजेशन का। वेस्टर्न सिविलाइजेशन यकीन करें इतनी संगदिल सिविलाइजेशन है कि इसने गॉड का कॉन्सेप्ट एक तो लोगों के माइंड से निकाला है। देखें, जब मैं वेस्टर्न सिविलाइजेशन कह रहा हूँ ना, मैं किसी खास इंडिविजुअल को नहीं कोस रहा, मैं एज ए होल सिविलाइजेशन की बात कर रहा हूँ, जो उनके आइडियाज़ हैं, जो उनके पिलर्स हैं, जिनकी गवाही उनकी मूवीज़ देती हैं, उनके एडवर्टीजमेंट्स देते हैं, उनकी जो वहाँ पर चल रहा है इस वक्त मुआशरे में, वो उसकी गवाही देते हैं, ऐनी शाहिद हैं। ये हमारी कोई बातें नहीं है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी नहीं है, ये मैं आपको कोट जो भी कर रहा हूँ वेबसाइट से, स्टैटिस्टिक्स के थ्रू कोट कर रहा हूँ। अब देखें वो कितनी जालिम सिविलाइजेशन है कि उन्हें मकसद सिर्फ है पैसे से, कि मनी इज एवरीथिंग, कैपिटलिज्म। अब उन्हें ये इससे कोई सरोकार नहीं है कि हमारे जो हम कर रहे हैं, जो हम दिखा रहे हैं, उसके सोसाइटी पे क्या इफेक्ट्स हो रहे हैं, इससे वो गाफिल हैं, इससे उनको कोई सरोकार नहीं। क्यों? क्योंकि उसका पिलर है मटीरियलिज्म। जब इंसान मटीरियलिस्टिक हो जाता है ना, तो यकीन करें अपनी माँ का भी नहीं सोचता, सीधी सी बात है, अपने बाप का भी नहीं सोचता, भाइयों का भी नहीं सोचता। अब एक खानदान में एक बंदा मटीरियलिस्टिक है, जायदाद वो क्या चाहेगा कि सारी मेरे पास आ जाए। कितने कितने फ्यूड्स पड़े हुए हैं आजकल जायदाद के, कई हम ऐसे वाकयात सुनते हैं कि भाइयों में क्लैश हो गया जायदाद का, बड़ा भाई सारी जायदाद ले गया और छोटों पे केसेस कर दिए, और बस बा और बहनों को तो इनहेरिटेंस देने का तसव्वुर ही नहीं यहाँ पे। क्यों? मटीरियलिज्म, वो सोच आ रही है शुरू से कि नहीं, पैसा ही सब कुछ है, मैंने हर चीज़ हथियानी है। अब ये जो वो चीज़ें दिखा रहे हैं ग्लैमराइज करके, ये चीज़ अच्छी है? अल्कोहल, ये तो साइंटिस्ट भी कहते हैं ना अच्छी चीज़ नहीं है, ये चीज़ अच्छी है? इसके तो रैपर पे लिखा होता है तंबाकू नोशी सेहत के लिए मुज़र। ये शराब और ये जो दिखा रहे हैं विवेक ओबेरॉय, ये जो पी रहा है सिगार, ये क्या है? ग्लैमराइज करके बड़ा फैशन से और बड़ा ना चमकीले अंदाज से दिखाया जा रहा है कि तुम भी ये करो। एज ए रिजल्ट जब लोग ये करते हैं तो लोगों की जिंदगियाँ तबाह होती हैं कि अच्छी होती हैं। अमेरिका में 24.6 मिलियन अमेरिकन ड्रग्स लेते हैं,
और ये 2013 का सर्वे है, ड्रग अब्यूज डॉट गॉव ये सोर्स है, 9.4% ऑफ पॉपुलेशन जो है वो ड्रग्स लेती है अमेरिका में, और ये वो लोग हैं जिन्होंने रिपोर्ट किया है। अभी पता नहीं कितनों ने रिपोर्ट ही नहीं किया था इस सर्वे को। 10% पॉपुलेशन चर्सी है आपकी। अब यहां से आप अंदाजा लगा लें कि 10% लोग आपके जो है ड्रग्स लेते हैं, चर्सी बंगी किस्म के लोग हैं, अनप्रोडक्टिव इंडिविजुअल्स हैं 10% लोग आपके, और ये इसके आफ्टर इफेक्ट्स फैमिली लाइफ पे क्या है ड्रग्स लेने के, डिवोर्स रेट, जितनी भी डिवोर्सेज होती हैं किस वजह से होती हैं, शराब के नशे में था, बीवी को मार दिया, ऑनर किलिंग कर दी, जितने भी वहां पे इलिसिट रिलेशंस हैं आउट ऑफ मैरिज, औरत ने जिना कर लिया किसी गैर मर्द के साथ या हस्बैंड ने जिना कर लिया, उसकी उसके पीछे क्या वजह है अल्कोहल, उसके पीछे क्या वजह है ये ड्रग्स, जितने भी क्रिमिनल्स हैं 100% ऑफ देम टेक व्हाट ड्रग्स, जितने भी क्रिमिनल्स हैं पाकिस्तान में देख लें वहां पे देख लें। अब आप सोचें कि वहां पे कैसी क्योटिक सोसाइटी बनी हुई है, ये स्टैटिस्टिक्स हमारे नहीं है, ड्रग अब्यूज डॉट गॉव के हैं कि अमेरिका में 10% पॉपुलेशन जो है वो ड्रग्स लेती है, कितना बड़ा मसला वहां पे बना हुआ है। अब ड्रग्स वहां पे कैसे जो है वो आ रहे हैं, क्योंकि इसमें पॉलिटिशियंस इन्वॉल्व है, पॉलिटिशियंस को अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता है उससे, उन्होंने अलाउ किया हुआ है, मुंह पे कहते हैं अलाउड नहीं है लेकिन पीछे सब कुछ अलाउड है, पीछे जो है वो सब कुछ चल रहा है, क्यों, उनको भी भत्ता मिलता है, उनको भी प्रॉफिट मिलता है, और उनकी सिविलाइजेशन के जो असूल हैं उसमें अल्कोहल जो है वो हराम नहीं है, उसमें सिगरेट भी हराम नहीं है, जबकि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आते ही क्या किया था, अल्कोहल को 3 स्टेजेस में आगे ख़त्म किया था, क्योंकि अल्कोहल कुरान के मुताबिक इज़ द रूट कॉज ऑफ ऑल इवल, शैतान अल्कोहल में लोगों को लगाता है, इट्स द रूट कॉज ऑफ ऑल इवल। तो ये सोशल रिफॉर्म जो इस्लाम के हैं, वर्ल्ड मोस्ट करप्ट इंडस्ट्रीज, इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा करप्ट इंडस्ट्री है एक्सट्रैक्शन इंडस्ट्रीज, ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री, यानी दुनिया की 19% करप्शन इस वक्त ये कर रहे हैं। ये कैसे करप्शन करते हैं, ये है Forbes.com, CNN.com इसकी सोर्स, CNN.com पे आर्टिकल है। 19% ऑयल एंड गैस इंडस्ट्रीज करप्शन में इन्वॉल्व हैं, कैसे इन्वॉल्व हैं कि वो जहाँ भी अपनी रिगिंग करना चाहते हैं वहाँ पे जाके वहाँ कंट्री को पॉलिटिशियन को पैसे लगाते हैं, पैसे जब वो लगाते हैं तो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम से वो जान छुड़ा लेते हैं, एनवायरमेंटल एजेंसीज को भी वो रिश्वत लगाते हैं कि इससे जो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स होंगे उसकी तुमने रिपोर्ट नहीं करनी, अगर कहीं ऑयल स्पिलेज हो गई या कुछ और हो गया, कोई सेफ्टी हैजर्ड हो गया तो उसकी रिपोर्ट नहीं तुमने करनी, और भत्ता उन्हें भी देते हैं, और वहाँ जाके एनवायरमेंट को जो मर्जी हो उससे उनका सरोकार नहीं है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज की वजह से देखें फॉरेस्ट कितने ज़्यादा बर्बाद हो रही है, लेकिन रिश्वत दे के सब कुछ चलता है। ट्रांसपोर्टेशन 15% इन्वॉल्व है करप्शन में पूरी दुनिया में। ट्रांसपोर्टेशन में कैसे चलती है करप्शन, इलीगल ट्रांसपोर्टेशन चल रही है, ठीक है, रेफ्यूजीज को लाया जाता है इलीगली, ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू ड्रग्स को लाया जाता है, ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू जो है वो स्मगलिंग का माल लाया जाता है, तो ये सारी ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री है। इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, पायरेटेड माल लाया जाता है, ठीक है, वायरस और एंटीवायरस की जो इंडस्ट्री है बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है करप्शन में। और मैन्युफैक्चरिंग में फार्मास्यूटिकल 1 पे है, फार्मास्यूटिकल, ये शेल पे देखें केस चल रहा है, शेल लॉसूट नाइजीरिया में, ये केस इन पे काफ़ी देर से चल रहा है, और ये केस इसलिए इन्होंने रिवर जो है पोल्यूट कर दिया और लोग मर गए नाइजीरिया के, बहुत से लोग मरे हैं, लेकिन शेल के पास चूंकि पैसा बहुत ज़्यादा है तो वेस्टर्न सिविलाइजेशन कहती है माइट इज़ राइट, तो जब तक आपके पैसा है आप सेफ हैं, कोई आपको नहीं छेड़ेगा, तो शेल अभी तक जो है वो मज़े में है। globalresearch.ca द इवल्स ऑफ बिग फार्मा एक्सपोज, इस वक्त दुनिया में 1 प्रॉफिट जो कमा रही है इंडस्ट्री वो है फार्मास्यूटिकल्स की, सोर्स फोर्ब्स। फार्मास्यूटिकल जो है ये इस वक्त 42% हाईएस्ट और 10% लोएस्ट इसका प्रॉफिट मार्जिन है। और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज जो है किस तरह से करप्शन करती हैं कि हमें नहीं पता वो हमें क्या खिला रहे हैं, लेकिन डॉक्टर्स को ट्रिप्स पे भेजते हैं मलेशिया और कभी कहीं और कभी कहीं, या बच्ची की शादी करा दी, जहेज का सामान दे दिया, हमारी जो है वो मेडिसिन भेजो, या इन एक्सट्रीम केसेस हज पे भेज दिया कि हज कर रहे हैं और साथ में हमारी दवाइयाँ भी भेज दें। तो ये है, ये चल रहा है आजकल। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। रब्बना ग़फिर व अरहमहुमा कमा रबायानी सग़ीरा, रब्बना ग़फिर व अरहमहुमा कमा रबायानी सग़ीरा।